Hi everyone, am I audible? Good afternoon everyone, this is A.R.S. Agarwal and today we will discuss PYQ 2024 paper 2 held by UPSC a week back, right? First, everyone must be interested in knowing what was the coverage. Need not say, coverage in paper 2 was 100% from rankers classes, right? In exceptional years, 2012 or something, there was one or two short notes not covered. Otherwise, every year coverage is almost 100%. And since we are working for the past 22 years, and I prepared for myself also for 4 years, 26 years, right? So if even after 26 years coverage is not 100%, that is not good. In paper one compulsory short note was not covered, otherwise everything else was covered from our notes, right? So we have to just tell what is not covered. We did not tell this is covered, this is covered, this is covered. Almost in paper 2, 26 questions have been asked, right? 10 short notes and 18 long answer questions. So out of these 26 by 26 were covered, and you can say almost all the questions were directly taken in the classes or in the tests or in the study material. So by if you are following rankers classes or study material or tests, you can be pretty sure that it will be covered. To get additional marks, it is suggested to you to focus three more things. One is current affairs in commerce, second is powerful quotations, and third is corporate examples. UPSC has started asking examples, so you must prepare for examples also, right? इस बार आपने देखा होगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी, हमने ओटी पर कॉर्पोरेट एग्जांपल्स दिया, पूरा डॉक्यूमेंट ओबी पर कॉर्पोरेट एग्जांपल्स दिया, आईआर पर एग्जांपल्स दिया, एचआरएम में हम कर नहीं पाए क्योंकि मेरा शेड्यूल हेक्टिक था, बट वी विल डू दैट आल्सो, राइट? एफएम में हमने कॉर्पोरेट एग्जांपल्स दिए, पूरे पेपर वन में हमने पॉडकास्ट दिया, पेपर टू में हमने एचआरएम, पेपर टू का तो पूरा पॉडकास्ट हो गया था, OTS, except OT, podcast were covered. So definitely it was a wonderful experience of everyone who is associated with rankers classes, whether through study material or through pirated notes or through classes or through test series, anyway, right? And we do not put restrictions on our study material or anything. Just one small thing, it is adding the logo only. So that is our limit and we have to do that. That is our requirement also, right? So let us focus paper two. Definitely everyone is interested in knowing how to get maximum marks. So to get maximum marks in paper 2, even paper 1, I'm telling four important things, how to get maximum marks. I will share this document. After this class, I will share this document on Telegram also, so you will be able to see the annotated document. I'm annotating here, so you'll see annotated document that would be more beneficial for you. That would be uploaded on our Telegram channel, that is the popular media or the main media we use to communicate with our own student as well as new candidates, right? So better to take the annotated document rather than the plain document, ठीक है? अच्छे marks लेने के लिए क्या करना पड़ेगा? अच्छे marks के लिए definitely first requirement is your answer must be relevant,
रेलिवेंट आंसर होना चाहिए. रेलिवेंट मीन्स एवरीथिंग मस्ट मैच विद द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन, दैट इज द बेसिक रिक्वायरमेंट. बिसाइड्स बींग रेलिवेंट, इट मस्ट बी कंटेंट रिच. कंटेंट रिच. एग्जामिनर को बिल्कुल एहसास करवाइए कि मैं कोई कंजूसी नहीं कर रहा लिखने में. आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए. पेप शॉर्ट नोट में 150 वर्ड 160 वर्ड्स लिखिए अच्छी तरह से. लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के अंदर 300 वर्ड्स लिखिए 20 मार्कर में. 10 मार्कर में 160-170 वर्ड्स लिखिए. भर दीजिए अपनी कॉपी को. अच्छे मार्क्स लेने हैं तो राइट. उसके बाद अनदर रिक्वायरमेंट इज फ्लो. फ्लो बहुत अच्छा होना चाहिए. फ्लो के अंदर सीक्वेंस तो आती है कि प्रॉपर ऑर्डर में आपको फैक्ट्स पुट करने हैं. आज मैं वो डिस्कस करूंगा. सिर्फ यही नहीं, उसके अंदर क्या है आपका खासकर इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन बड़ा पावरफुल होना चाहिए. इंट्रो एंड कंक्लूजन पावरफुल होना चाहिए. नॉट ओनली दिस, इंट्रो कंक्लूजन और मेन बॉडी है. मेन बॉडी के साथ इंट्रो कंक्लूजन का अच्छे वाला लिंक होना चाहिए. कोई कंसेप्ट पूछा तो सिर्फ उसका मीनिंग काफी नहीं है. इंट्रो मीनिंग की बैकग्राउंड क्रिएट करे और आपका जो कंक्लूजन है वो जो मेन बॉडी में जो आपने लिखा है, उसके ऊपर कुछ वे फॉरवर्ड करे या कुछ इंप्लीकेशंस उसके बारे में लिखे राइट. और लास्ट है प्रेजेंटेशन. प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए क्योंकि यू आर गोइंग टू बी एन आईएएस एंड यू विल हैव टू प्रेजेंट आइडियाज इन ए लॉजिकल मैनर. प्रेजेंटेशन के अंदर डायग्राम आ जाता है. प्रेजेंटेशन के अंदर अंडरलाइनिंग आ जाती है. प्रेजेंटेशन के अंदर जो है चेक बॉक्स आ जाते हैं. प्रेजेंटेशन में आप टेबल बनाइए. ओके सो इस सभी के ऊपर मैंने एक सेपरेट डॉक्यूमेंट बना रखा है, हाउ टू आंसर थ्योरी क्वेश्चंस वेल. वो मैं आज ही अपलोड कर दूंगा. उसको आप अच्छी तरह से रीड कीजिए राइट. क्योंकि सारी चीजें मैं बता नहीं सकता. अब हम एक एक करके क्वेश्चन कवर करेंगे. क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस सीक्वेंस में करेंगे, ना कि ओटी अलग, ओबी अलग, एचआरएम अलग, आईआर अलग. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 1, सबसे पहला क्वेश्चन है, दिस इज क्वेश्चन ऑफ ओबी. हाउ सेंसेशन डिफर्स फ्रॉम परसेप्शन. हाउ सेंसेशन डिफर्स फ्रॉम परसेप्शन. देखिए आपसे परसेप्शन और सेंसेशन का फर्क पूछा है. ठीक है, सिर्फ डिफरेंस नहीं लिखना आपको. आपको इंट्रो के अंदर दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है वो लिखनी है. देखो पांच जो इंद्रियां हैं, पांच सेंसेस हैं, तो आपको एक डायग्राम बनाना है कि जो भी इंफॉर्मेशन है वो हमारी फाइव सेंसेस से होकर गुजरती है. चाहे वो आंखें हो, कान हो, टंग हो, स्किन हो, और पांचवा क्या है, नोज. ओके, फाइव सेंसेस से वो जो है हमारे माइंड पे जाती है, तब हमारा परसेप्शन बनता है. मतलब इंफॉर्मेशन और परसेप्शन के बीच में सेंसेशन काम करता है. सो आपको ये डायग्राम जरूर बनाना चाहिए. मतलब जब भी कोई दो चीजें पूछी जाए, तीन चीजें पूछी जाए, आपस में क्या लिंक है, दोनों एक जगह मर्ज हो रही है या एक चीज दूसरी चीज को फॉलो कर रही है, या दोनों से एक दूसरे के कंफ्लिक्ट में है, दोनों एक दूसरे से कंफ्लिक्ट कर रही हैं, या दोनों एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री हैं, जिस तरह की रिलेशनशिप है, कोई ना कोई रिलेशनशिप होगी ही होगी. पेपर सेटर कभी भी ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि एप्पल को जो है पोटैटो से कंपेयर करो. आपको एप्पल को जो है कोई ऐसे प्रोडक्ट से कंपेयर करने को बोला जाएगा जिस जो एप्पल का सब्स्टिट्यूट भी बन सके या एप्पल को एनरिच कर सके. इसलिए सेंसेशन इज एन इंपॉर्टेंट स्टेप इन द परसेप्शन प्रोसेस. हाँ, उसके बाद आप एक टेबल बनाइए, सेंसेशन में क्या होता है, परसेप्शन में क्या होता है. ठीक है, उसके बाद कंक्लूजन में आपको लिखना है कि आवर परसेप्शन इज नॉट अफेक्टेड जस्ट बाय सेंसेशन. सिर्फ सेंसेशन का फर्क नहीं पड़ता, एनवायरमेंट बहुत ज्यादा मैटर करता है. एक ही चीज दो पर्सन को जो है टच कर रही है, लेकिन दोनों पर्सन उसके अलग अलग अर्थ निकाल रहे हैं. इसका मतलब क्या है, बिसाइड्स सेंसेशन अदर फैक्टर्स लाइक पास्ट एफेक्शंस, कल्चर, इमोशंस, एक्सपेक्टेशंस आल्सो शेप हाउ वी इंटरप्रेट द सेंसरी इंफॉर्मेशन. तो सिर्फ आपको डिफरेंस नहीं लिखना है. डिफरेंस लिखेंगे 10 में से 5 या 6 नंबर मिलेंगे. आपको 7 मार्क्स लेने हैं. तो परसेप्शन से कैसे जुड़ा हुआ है सेंसेशन और कैसे नहीं जुड़ा हुआ है, तो इंट्रो में वो कैसे जुड़ा हुआ है वो लिखना है, और कंक्लूजन में उस परसेप्शन और सेंसेशन के बीच में दूसरी जो चीजें आती हैं वो भी लिखनी चाहिए. ठीक है, सो दिस इज माय एडवाइस अबाउट क्वेश्चन नंबर 1A, सेंसेशन एंड
परसेप्शन। अगर आप, मैं अपने आप को मार्क्स यहां पर अवार्ड करूं, हालांकि इतना अच्छा आंसर लिखना बड़ा मुश्किल होगा, लेकिन 7+ तो इसमें डिजर्व करता हूं मैं, 7/10, क्योंकि जब मैं मॉडल आंसर तैयार कर रहा था, मैं एक स्टूडेंट के परस्पेक्टिव से तैयार कर रहा था कि स्टूडेंट चाहेगा मुझे 7+ कैसे मिले, मुझे सिर्फ फैक्ट उठाकर चैट जीपीटी से नहीं देना, मुझे मुझे इंटेलिजेंट मैनर में ऐसा देना है जिसको आप यूज कर सके। आपको जब ये डॉक्यूमेंट मिलेगा तो आप एक इंट्रो देखना, इंट्रो में लॉजिक देखना, आप दोनों को मैंने डिफाइन किया है, लेकिन डिफाइन ही नहीं किया है, आपस में लिंक किया, उसका डायग्राम दिया है, फिर टेबल दिया है, और फिर दोनों में लिंक, दोनों के बीच में क्या चीज आती है वो भी दिया है, राइट। 7+ मार्क्स मिलने चाहिए इसमें, क्योंकि इसमें कुछ पेंडिंग नहीं छोड़ा है। उसके बाद आता है एक्सप्लेन मेजर डिफरेंसेस बिटवीन ट्रांजेक्शनल एंड ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर। ट्रांजेक्शनल, ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर, डेफिनेटली दोनों को डिफाइन कीजिए, व्हाट इज ट्रांजेक्शनल लीडर, व्हाट इज ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर। बिल्कुल सही है, दोनों बीच में डिफरेंस लिखिए, लेकिन डिफरेंस पे मैं खत्म होने वाला नहीं हूं, मैं डिफरेंस के बाद दोनों में लिंक क्या है वो लिखवाना चाह रहा हूं। लिंक क्या है कि सबसे पहले ट्रांजेक्शनल लीडर आता है, ट्रांजेक्शनल लीडर सिर्फ एक्सपेक्टेड आउटकम्स पे वर्क करता है, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन लीडर उससे भी आगे बढ़ जाता है, वो क्या करता है, परफॉर्मेंस बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन। अगर आपको एक्सपेक्टेड आउटकम चाहिए, 1+1=2, तो ट्रांजेक्शनल लीडर करवाएगा, लेकिन आपको 1+1=11 करवाना है, परफॉर्मेंस बियॉन्ड एक्सपेक्टेशंस, तो आपको बीच में ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप का इंक्लूड करना पड़ेगा। हमने ये किया है, आई एम श्योर एवरीवन इज एबल टू कैच इट। इसके आपको जो है कम से कम 1.5 एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, राइट। यहां पर भी मैं अपने आप को, मतलब एज ए स्टूडेंट, अगर इस पर्सन को मैं मार्क्स देना चाहूं, 7/10 दूंगा, क्योंकि दिस पर्सन हैज रिटन नॉट ओनली मीनिंग ऑफ बोथ की पॉइंट्स ऑफ डिफरेंसेस एंड नॉट ओनली दीज, लिंक बिटवीन द टू इज ऑल्सो रिटन, टेक केयर नॉट ओनली दीज। मैंने ट्रांजेक्शन लीडरशिप को बेकार नहीं बताया, मैंने कहा है कि ट्रांजेक्शन लीडरशिप ही चाहिए, जैसे बैंक में चाहिए, वे कंप्लीटिंग टास्क इज क्रूशियल, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन लीडर कहां चाहिए, हमें चिप मैन्युफैक्चरिंग में चाहिए, चिप मैन्युफैक्चरिंग में हमें बहुत बड़ा चैलेंज है, राइट। वहां पर हमारे पास टैलेंट की कमी है, टेक्नोलॉजी की कमी नहीं है, टैलेंट की कमी है। कंपनियां इंडिया में आकर मैन्युफैक्चरिंग करना चाहती है, लेकिन हमें चाहिए ना, हमारे पास जिसे बोलते हैं ना मोटी स्किल्स तो हैं, लेकिन चिप नैनो टेक्नोलॉजी की जो स्किल्स है वो नहीं है। तो मैंने कंक्लूजन में लिखा है कि दोनों तरह की लीडरशिप चाहिए, ऐसा कंक्लूजन मत करना कि ट्रांसफॉर्मेशन लीडरशिप इज सुपीरियर देन ट्रांजेक्शनल लीडरशिप, ऐसा नहीं करना। बोथ आर हैविंग देयर यूटिलिटी इन रूटीन फंक्शंस लाइक बैंकिंग, ट्रांजेक्शनल लीडरशिप इज नीडेड, बट इन चैलेंजिंग एरियाज लाइक इलेक्ट्रिक व्हीकल रिवोल्यूशन, इन चैलेंजिंग एरियाज लाइक चिप मैन्युफैक्चरिंग, कंट्री की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, उनके स्पीचेस सुनते हैं या उनकी वेबसाइट पर स्पीचेस देखते हैं, तो उनके दिल में क्या धधकता है इकोनॉमी के प्रति, व्हाट दे आर वरीड अबाउट, ठीक है, वो लिखना है आपको। तो वो मैंने कंक्लूजन में लिखा है, आपको मिलेंगे 7/10, थ्योरी में 7/10 कम नहीं होते। इस एंगल से आप सभी को तैयारी करना है, बीच बीच में आप अपनी क्वेरी भी पुट कर सकते हैं। ऑनलाइनर्स शिल्पा, हिमांशी, एस के बी, अर्पित, मानवी, अमित, शशांक, राजू, के एस, सौम्यजीत, तनिष्क, सो मोस्ट ऑफ आवर स्टूडेंट्स आर देयर, प्रतीक, शिवम, गुड। ठीक है, अब आइए, व्हाई डू वी नीड टू कोऑर्डिनेट फॉर्मल एंड इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन, व्हाई नीड, हमें आपके सिलेबस में है कोऑर्डिनेटिंग बोथ, लेकिन कोऑर्डिनेशन क्यों करें? तो आपको याद होगा, मैंने क्लास में भी डिस्कस किया है कि फॉर्मल और इनफॉर्मल हमारे दो ब्रेन के पार्ट्स हैं, फॉर्मल है राइट ब्रेन और इनफॉर्मल है लेफ्ट ब्रेन। जब तक दोनों को मर्ज नहीं करोगे तब तक फायदा नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि नीड है। तो मैंने एग्जामिनर को डायग्राम देकर जो है क्लियर कर दिया कि दोनों को मर्ज करना है मुझे, बिना मर्ज करे कॉन्शियस और सबकॉन्शियस को मर्ज किए बगैर हम जिंदगी जी ही नहीं सकते।
अब मैं यहां खड़ा हूं तो आधा मेरा सबकॉन्शियस माइंड काम कर रहा है, आधा सबकॉन्शियस काम कर रहा है, आप भी देख रहे हैं, तो कॉन्शियस और सबकॉन्शियस दोनों। तो ये डायग्राम जरूर बनाएं, कैसा भी क्वेश्चन आ जाए फॉर्मल और इनफॉर्मल पे, एग्जामिनर को आप एक मैसेज दे रहे हैं, दे आर जस्ट लाइक टू ब्रेन्स ऑफ ह्यूमन माइंड। हाँ, उसके बाद उसके बेनिफिट्स लिखिए, वो डिस्कस करने वाला नहीं हूं मैं, ठीक है। उसके बाद कंक्लूजन में हमने दोनों के एग्जाम्पल लिखे हैं, दैट कोऑर्डिनेटिंग फॉर्मल इनफॉर्मल इज वाइटल स्पेशली इन इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस वेयर सोशल रिलेशनशिप्स इन्फ्लुएंस डिसीजंस। जहां पर प्योरली फॉर्मल है, सोशल रिलेशनशिप मैटर नहीं करती, जैसे अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशंस, वहां पर इंडिविजुअलिज्म है, तो वहां पर जो है फॉर्मल रिलेशनशिप ज्यादा होती है। लेकिन इंडिया में वर्क प्लेस पे भी आप दूसरों से फॉर्मल से ज्यादा इनफॉर्मल रिलेशंस को इंपॉर्टेंस देते हैं। इन इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस वी गिव मोर इंपॉर्टेंस टू इनफॉर्मल रिलेशंस, वी आर मोर सोशल। हम मैनेजर के साथ फ्रेंड बनना चाहते हैं, नहीं है। तो इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस जहां पर सोशल रिलेशंस बहुत मैटर करते हैं, और वो इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस जो फैमिली रन है, उनमें सोशल मैटर ज्यादा मैटर करते हैं। तो ये कंक्लूजन डाला है, कंक्लूजन में एक अच्छी बात और लिख दी। ये कंक्लूजन इस तरह का है कि हम, मतलब आप अपनी अलर्टनेस शो करेंगे कि इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस में इसकी ज्यादा जरूरत है, और दोनों को कोऑर्डिनेट करके चलना चाहिए। जैसे ट्रेनिंग में बताया जाता है, बी फ्रेंडली नॉट फ्रेंड इज मिक्स बिटवीन फॉर्मल एंड इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। बी फ्रेंडली नॉट फ्रेंड, बी फ्रेंडली कॉमा नॉट फ्रेंड। सो बी फ्रेंडली नॉट फ्रेंड सिग्निफाइज सिग्निफिकेंस ऑफ मर्जिंग इन। इफ यू से बी फ्रेंड, इट मीन्स फॉर्म इनफॉर्मल ओनली। बी एन ऑफिसर, इट मीन्स फॉर्मल ओनली। फ्रेंडली ऑफिसर मीन्स मर्ज बोथ फॉर्मल एंड इनफॉर्मल। डेफिनेटली अगेन इन दिस क्वेश्चन एटलीस्ट 6.5 आउट ऑफ 10 विड गो टू मी, बिकॉज इन दिस क्वेश्चन देर आर लॉट मोर थिंग्स टू राइट, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें आपका आंसर अल्टीमेट हो, कोई जरूरी नहीं है, इसमें और भी डायग्राम बनते हैं। नाउ कम टू व्हाट आर द लिमिटेशंस ऑफ मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन। हर बार मैं बोलता हूं, मैंने गेस वर्क में भी लिखा है, गेस वर्क जो 2024 में, कि मैट्रिक्स तो बहुत जरूरी है, मैट्रिक्स को 360 डिग्री अच्छी तरह से कर लीजिए। व्हाट इज लिमिटेशंस ऑफ मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन। देखिए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का टाइप पूछे, उसका डायग्राम आपको जरूर बनाना है। ये तो मैंने बहुत बड़ा डायग्राम बना दिया, क्योंकि गूगल पे छोटा मिला नहीं, लेकिन आपको मैट्रिक्स का एक छोटा सा डायग्राम जरूर बनाना है कि आई एम टॉकिंग अबाउट दिस काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। बिकॉज जब तक आपके सामने जिस चीज की लिमिटेशन लिख रहे हो उसकी पिक्चर नहीं है, तो उसकी लिमिटेशन नहीं लिख सकते। अब मैट्रिक्स के अंदर जो है फंक्शनल और प्रोजेक्ट दोनों ऑर्गेनाइजेशन का मिक्स होता है, दोनों का ऑर्गेनाइजेशन का मिक्स। तो ये जो मिक्स है, ये काफी प्रॉब्लमेटिक है। तब आप बीच में लिखिए कि ये इसके कारण प्रॉब्लम आती हैं, क्योंकि आपसे लिमिटेशंस पूछा है, बट आपसे इनके सॉल्यूशंस नहीं पूछे हैं। तो आप कंक्लूजन में सॉल्यूशंस लिख सकते हैं, कंक्लूजन में सॉल्यूशंस लिख सकते हैं कि हाउ टू ओवरकम अबो लिमिटेशंस सच एज एस्टैब्लिश क्लियर रोल्स, प्रमोट एफिशिएंट कम्युनिकेशन, प्रोवाइड कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन ट्रेनिंग एंड इंश्योर रेगुलर रिव्यू, राइट। अगर आपने लिमिटेशंस, और आई ट्राई टू राइट ऑल द लिमिटेशंस, अगेन दिस पर्सन ऑफ दिस आंसर वुड डिजर्व 6.5 to 7 मार्क्स आउट ऑफ 10, बिकॉज इसकी लिमिटेशंस यही बनती हैं, इसमें और ज्यादा लिमिटेशंस बनती भी नहीं है। हम सोचें कि इसके अलावा भी कुछ लिमिटेशंस हो सकती हैं, नहीं। हाँ, इन लिमिटेशंस पे डायग्राम बन सकते थे, हमने अपने नोट्स में डायग्राम बना रखे, तो यहां पर डायग्राम बन सकते हैं। डायग्राम जैसे डिस यूनिटी ऑफ कमांड है, उसके ऊपर डायग्राम बन सकता है, डिस यूनिटी ऑफ कमांड। जैसे फंक्शनल मैनेजर एंड लाइन प्रोजेक्ट मैनेजर, वर्कर के ऊपर डिस यूनिटी ऑफ कमांड आ जाती है। तो इस तरह से डायग्राम आप बना सकते हैं, राइट। रोल कॉन्फ्लिक्ट पावर स्ट्रगल, ये डायग्राम बना सकते हैं। उसके बाद आजिए, हाउ डज सोशलाइजेशन हेल्प इन मेंटेनिंग ऑर्गेनाइजेशन कल्चर। सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा सोशलाइजेशन किससे रिलेटेड है। सोशलाइजेशन इज रिलेटेड टू ऑर्गेनाइजेशन डिजाइन। सोशलाइजेशन रिलेटेड टू ऑर्गेनाइजेशन डिजाइन। आपने देखा होगा ऑर्गेनाइजेशन डिजाइन के अंदर डिफरेंशिएशन, दैट इज स्टैंडर्डाइजेशन है। स्टैंडर्डाइजेशन के टू फॉर्म्स है, वन इज फॉर्मलाइजेशन, सेकेंड इज सोशलाइजेशन।
वर्क को स्टैंडर्डाइज करने के दो तरीके हैं, एक फॉर्मल रूल्स रेगुलेशंस बनाइए, दूसरा इनफॉर्मल नॉर्म्स एंड प्रैक्टिसेस बनाइए। जैसे लेडीज फर्स्ट, दिस इज इनफॉर्मल, इसको रूल बुक में नहीं लिख सकते। सो आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो रूल्स रेगुलेशंस है उसके अलावा बिहेवियर करने के जो भी तरीके हैं दे कम अंडर सोशलाइजेशन, एंड सोशलाइजेशन स्पोर्ट्स प्राइमरली स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन कल्चर। सो दिस क्वेश्चन इज रिलेटेड टू टू चैप्टर्स, वन इज ऑर्गेनाइजेशन डिजाइन एंड इन ओटी अनदर चैप्टर इज ऑर्गेनाइजेशन कल्चर, राइट। सो डेफिनेटली यू विल राइट मीनिंग ऑफ सोशलाइजेशन, देर आफ्टर यू राइट covering para that socialization plays a vital role in maintaining organization culture by ensuring that employees understand core values. to socialization ka matlab kya hai aur wo kaise work karta wo likhenge aur socialization kaise kiya jata hai ye diagram bhi aap banayenge. yes aap likh sakte hain mr pratik, aap civil services mein bhi likh sakte hain, lekin bahut zyada jo hai na मतलब जो ऑर्गेनाइज जो एग्जाम्पल फिट हो रहा है वही लिखेंगे आप, सिर्फ इसलिए कि आप सिविल सर्विसेज का एग्जाम लिख रहे हैं इसलिए वो लिखे, ऐसा ना हो कि वो जीएस का आंसर बन जाए, ठीक है। तो उसमें फिर आपको बहुत एग्जैक्ट पॉइंट्स देने हैं, दीज आर द एग्जैक्ट पॉइंट्स, और मार्क्स एक्स्ट्रा लेने के लिए लिखिए ऑर्गेनाइजेशन लाइक टाटा ग्रुप, इन्फोसिस, दे एम्फसाइज सोशलाइजेशन टू देयर वैल्यूज, स्ट्रॉन्ग कल्चर। कॉर्पोरेट एग्जाम्पल जरूर दीजिए, ओटी पर मैं कॉर्पोरेट एग्जाम्पल दे चुका हूं, आप उनको रीड कीजिए, ठीक है। और कैसे रीड करना है कवरिंग पेज पे मैंने लिखा हुआ है कि हाउ टू रीड, सारे कॉर्पोरेट एग्जाम्पल आपको कॉपी नहीं करने हैं, 8 to 10% इज इनफ, राइट। अगेन यू कैन डिजर्व 6.5 to 7 मार्क्स आउट ऑफ 10, लेकिन आई विल एक्सपेक्ट 6.5 ओनली, बिकॉज इन दिस केस दिस इज ओपन एंडेड क्वेश्चन, काफी कुछ लिखा जा सकता है। यस उसी के राइट द क्वेरी इज, यस आई एम कमिंग, द क्वेरी इज इफ यू सी शॉर्ट नोट्स, इन सम शॉर्ट नोट्स टू कॉन्सेप्ट्स आर आस्क्ड लाइक सेंसेशन वर्सेस परसेप्शन, इन अनदर शॉर्ट नोट ओनली वन कॉन्सेप्ट इज आस्क्ड लाइक मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। डेफिनेटली इन बोथ द केसेस डिफाइन द टर्म, डिफाइन व्हाट इज सेंसेशन, डिफाइन व्हाट इज perception, define what is matrix structure. So generally answer should start with the concept, in short note start answer with the concept, write in 10 to 12 words and thereafter prepare background of the main body, don't write intro very heavy, prepare background of the main body. So write meaning of both or one concept, that would be the right approach. Yes, yes. I will give modal answer, उससे आप लिख सकते हैं, डेफिनेटली यू कैन राइट। नो सो द क्वेरी इज दैट इफ ए क्वेश्चन इज आस्क्ड ऑन लिमिटेशंस ओनली, सो ऑन लिमिटेशंस वी कैन नॉट राइट टू पेजेस, तो हाउ टू राइट, तो आपने देखी मैंने पहले पेज में मीनिंग ऑफ लिमिटेशन लिखा है, ठीक है, डायग्राम बनाया है, मैं सिर्फ लिमिटेशन नहीं लिखूंगा, मैं लिखूंगा उसके मेरिट्स भी, तो मैंने 15 वर्ड्स में उसके मेरिट्स भी लिखे हैं। सो इन दिस मैनर मोर देन हाफ पेज वुड गो इन मीनिंग, डायग्राम एंड मेरिट्स, एंड देयरआफ्टर आई विल राइट लिमिटेशंस दैट विल कवर वन कंप्लीट पेज। सो इन दिस मैनर वन एंड हाफ पेज ओवर, एंड देयरआफ्टर इन क्वार्टर पेज और जस्ट 3 लाइंस आई विल राइट हाउ टू ओवरकम दीज लिमिटेशंस। So when you are asked a concept, write 70 to 80% answer on the concept which is asked, and 20% maximum 25%, accidentally 30% things related to that. You are asked limitations,
definitely you should not write just limitations. Write 80% limitations and just one para of 15 to 20 words on merits also. तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है, it promotes flexibility, enhances communication, allows efficient resource sharing across projects. तो मैंने तीन merits लिखे हैं इसके, और diagram भी, और सब limitations से related है, limitations से related है. Right. Any other query? आइए क्वेश्चन नंबर 2A. How have organizations been defined? अगर आप देखेंगे हमने अपने नोट्स में ऑर्गेनाइजेशन को डिफाइन करने के तरीके लिखे हुए हैं. एवरीवन नो इट. लिखा हुआ है ऑर्गेनाइजेशन एज ए सिस्टम, लिखा हुआ ऑर्गेनाइजेशन एज ए स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन एज ए प्रोसेस. ठीक है, सो यू कुड डिफाइन ऑन दैट बेसिस, राइट. कंपेयर डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया एंड वेस्टर्न कंट्रीज. सो फर्स्ट यू राइट डेफिनेशन. डेफिनेटली students must have defined organizations as a structure, as a unit, as a process. That is also okay. But I try to define formal definition, functional definition, cultural definition. Always I don't try to provide same answer. मैं नोट्स को कॉपी करने में बिलीव नहीं करता, उससे वैरायटी नहीं आएगी. हमारे एक स्टूडेंट मनन कंसल ने फीडबैक दिया था, मनन कंसल जो मैंने टेलीग्राम पे भी डाला है, उन्होंने कहा सर आपके नोट्स में और आपके टेस्ट में सिंक नहीं है. फिर उन्होंने लिखा सर आई थिंक इट इज परपजिव आल्सो. मैं कहता हूँ बिल्कुल परपजिव है. जब भी हम क्वेश्चन सेट करते हैं तो ये नहीं देखते हमारे नोट्स में क्या है, फिर तो वो तो खुद को बेवकूफ बनाने वाली बात हो जाएगी ना. तो मैं क्वेश्चन जो है अब तो ओपन एंडेड सेट करते हैं, अब तो चैट जीपीटी का सहारा लेकर खूब सेट करेंगे क्वेश्चन. मॉडल आंसर भी ये नहीं देखते कि चलो नोट से कॉपी कर लें, नोट से कॉपी नहीं करते. उससे क्या है स्टूडेंट्स की नॉलेज रिच नहीं हो पाएगी, क्योंकि रैंकर्स को रैंकर्स के खिलाफ भी कॉम्पीट करना है. तो हम जो भी नया कंटेंट प्रोवाइड करते हैं कॉपी कोशिश करते हैं कि नोट से ना हो बल्कि नया हो. आज चैट जीपीटी इतना बढ़िया कंटेंट दे रहा है, क्यों करें नोट से कॉपी. ठीक है, स्टूडेंट को थोड़ी प्रॉब्लम जरूर होती है, बट स्टूडेंट्स गेट रिच कंटेंट, रिच कंटेंट. ठीक है, सो हमने ये डिफरेंट वेज ऑफ डिफाइनिंग है, दैट वॉज कवर्ड इन योर नोट्स. यू कुड डिफाइन इट एज ए सिस्टम, यू कुड डिफाइन इट एज ए प्रोसेस, एज ए स्ट्रक्चर, एज ए यूनिट. और उसके बाद इंडियन परस्पेक्टिव एंड वेस्टर्न परस्पेक्टिव. हाँ, हमने ऐसे किया नहीं है, लेकिन ये करना बहुत आसान है. देखिए इंडिया के अंदर जो है कलेक्टिविज्म है, आप कल्चर के एग्जांपल देख सकते हैं. इंडिया में कलेक्टिविज्म है, वहां पर इंडिविजुअलिज्म है. इंडिया में हिरार्की है, वहां पर फ्लैट स्ट्रक्चर है. इंडिया के अंदर जो है वन वे कम्युनिकेशन है, बोसिज्म है. वहां पर टू वे ओपन कम्युनिकेशन है. इंडिया में प्रोसेस फोकस है, वहां पर इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी फोकस है. यू कुड राइट दीज, मतलब आप मॉडर्न और ट्रेडिशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ट्रेडिशनल में इंडियन में रखते हैं और मॉडर्न में जो है आप वेस्टर्न में रख देते, क्योंकि मैनेजमेंट लिटरेचर एंड एजुकेशन वी आर गेटिंग फ्रॉम अब्रॉड. ठीक है, तो वो आप लिख सकते थे और वही लिखना था, यहां पर भी वही लिखा हुआ है. उसके बाद अब कंक्लूजन कैसे करें, आप कंक्लूजन ये भी कर सकते हैं कि ग्रेजुअली इंडियन कंपनीज आर मूविंग टुवर्ड्स द मोर एफिशिएंट वेस्टर्न मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस सच एज बाउंड्रीलेस ऑर्गेनाइजेशन, सच एज फ्लैट स्ट्रक्चर्स. आप बिल्कुल लिख सकते थे, लेकिन मैंने चाहा कि यहां पर जो ना एक इंडियन कंपनी का एग्जाम्पल दे देते हैं और एक अमेरिकन कंपनी का. तो मैंने टाटा ग्रुप का लिखा, टाटा ग्रुप बिलीव इन कलेक्टिव वैल्यूज, कलेक्टिविज्म में बिलीव करता है. लेकिन एप्पल इनकॉर्पोरेशन इंडिविजुअलिज्म में बिलीव करता है. एप्पल में टीम्स नहीं है, एप्पल में इंडिविजुअल्स काम करते हैं. टीम्स बनती रहती हैं, बिखरती रहती हैं. तो ये परफेक्ट एग्जांपल है कॉर्पोरेट एग्जांपल्स. अगेन डेफिनेटली हेयर यू कैन डिजर्व 6.5 आउट ऑफ 10. 6 भी मिल सकते थे इसमें, क्योंकि जिस तरीके से आपने डेफिनेशन लिखी है हो सकता है एग्जामिनर उस तरीके से एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हो. अच्छा 20 मार्कर का डेफिनेटली. अच्छा हाँ, एक चीज और, एग्जामिनर के माइंड को अफेक्ट करने के लिए मैंने यहां पर डायग्राम भी डाला है. डायग्राम कि मैं ऑर्गेनाइजेशन को डिफाइन कर रहा हूं, डेफिनेटली आई शुड राइट ए डायग्राम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आल्सो. गॉट इट. सो ये ऑर्गेनाइजेशन का डायग्राम है. दिस इज डायग्राम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. टू और मोर पर्सन, हाउ मेनी पर्सन आर देयर इन दिस डायग्राम? 4. 1, 2, 3, 4. राइट, तो डायग्राम जरूर बनाए. और इस तरह के बनाना बिल्कुल आसान है. मैंने ऐसे डायग्राम सिलेक्ट किए हैं गूगल से जो आप बना सकते हो. ठीक है, डेफिनेटली यू कैन एक्सपेक्ट 13 आउट ऑफ 20. हालांकि अब कहना आसान है कि 13 आउट ऑफ 20, लेकिन यू कैन डू इट.
आपको इस तरह का एफर्ट करना होगा। अब ये क्वेश्चन रिपीट हो कोई जरूरी नहीं है, लेकिन इनसे आपको लर्निंग लेकर जो है आगे बढ़ना होगा। एंड आई वॉज वेटिंग फॉर दिस, वॉट आर द बिग फाइव पर्सनैलिटी ट्रेट्स, ठीक है, बिग फाइव पर्सनैलिटी ट्रेट्स विच सीम टू हैव बिगेस्ट इम्पैक्ट। सो बिग फाइव पर्सनैलिटी ट्रेट्स पे की पिक्चर बनती है। हालांकि यहां पर तो काफी कुछ है, लेकिन इसके की कंटेंट लिख सकते थे, जैसे ओपननेस है, लो स्कोर पर क्लोज माइंडेड होता है, हाई स्कोर में ओपन माइंडेड होता है। कंसाइंटनेस, लो स्कोर पर इंपल्सिव होता है, हाई स्कोर पर हार्ड वर्किंग। सो दिस डायग्राम शुड हैव बीन मेड बाय यू, डायग्राम यहां पर बनाएंगे आप, और आप पांचों जो है ट्रेट्स लिखेंगे, फाइव ट्रेट्स, ठीक है, और उनके कई नाम है। बिग फाइव पर्सनैलिटी ट्रेट्स आल्सो नोन एज फाइव फैक्टर मॉडल इज वाइडली रिकॉग्नाइज्ड। ये चीजें जरूर लिखनी, वाइडली रिकॉग्नाइज्ड इन साइकोलॉजी टू डिफाइन ह्यूमन पर्सनैलिटी। मतलब कोई भी थ्योरी लिख रहे हैं तो उस थ्योरी की एक्सेप्टेंस लेवल क्या है, नैरो है, वाइड है, लिख दिया। उसके बाद विच वन सीम्स टू हैव बिगेस्ट इंपैक्ट ऑन परफॉर्मेंस। तो यहां पर आप कोई एक लिख सकते थे, जैसे फॉर एग्जांपल आई कुड राइट ओपन माइंडेडनेस। टुडे वी आर पासिंग थ्रू ए वर्ल्ड विच इज फेसिंग सो मेनी चैलेंज चेंजेस एंड चैलेंजेस। तो ओपन माइंडेड नहीं होंगे तो ऑर्गेनाइजेशन आगे नहीं बढ़ पाएगा। और इफ यू थिंक अबाउट एनी मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, वी नीड पर्संस विद हाई दैट इज कंसाइंटियसनेस, पेन टेकिंग एबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए, उसका भी लिख सकते हैं। सो यू कैन राइट एनी पर्सनैलिटी फैक्टर, बट यू हैव टू जस्टिफाई इट। एंड सिंस इट इज रिटन, इट इज पार्ट ऑफ 20 मार्कर, विच पार्ट सीम टू बी इंपैक्ट ऑन परफॉर्मेंस। आप लिख सकते थे, दो एवरी ट्रेट इज हैविंग इट्स ओन यूटिलिटी, बट कंसिडरिंग, आपको एनवायरमेंट लिखना पड़ेगा, कंसिडरिंग फास्ट चेंजिंग बिजनेस एंड टेक्नोलॉजिकल एनवायरमेंट, इट इज सजेस्टेड टू हैव ओपन माइंडेडनेस। हेंस ओपननेस टू एक्सपीरियंस इज मोस्ट डिजायरेबल टूडे, इट विल हेल्प ऑर्गेनाइजेशन टू लर्न न्यू स्किल्स, टू लर्न न्यू हैपनिंग्स एंड कन्वर्ट दैट इन टू प्रोडक्ट एंड सर्विसेज। तो उसके ऊपर आपको कंप्लीट 60-70 वर्ड्स में लिखना है जो यहां पर लिखा हुआ है। हाँ, मैनेजर इंप्लीकेशंस, ये चीजें ट्रेडिशनली हमें कवर की हैं, राइट। उसके बाद फिर हमने ओवरऑल लिख दिया कि बाय लिवरेजिंग फाइव पर्सनैलिटी ट्रेट्स मैनेजर्स कैन एनहांस टीम डायनामिक्स एंड ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन परफॉर्मेंस। जब भी आप किसी चीज का इंपैक्ट लिखें तो ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस पे इंपैक्ट जरूर लिखना है आपको। आप इंडिविजुअल जॉब सेटिस्फेक्शन भी लिख सकते हैं, जॉब परफॉर्मेंस भी लिखते हैं, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन की इफेक्टिवनेस के साथ जरूर जोड़ना है, राइट। Definitely, here you could write very perfect answer. Definitely, you could get 13 to 14 out of 20. बहुत perfect answer था. Okay, notes में बहुत अच्छी तरह से covered है. Diagram भी बना सकते थे आप इसमें. ठीक है. उसके बाद explain the phases of developing quality circles. तो एक quality circle का छोटा सा diagram जरूर बना दीजिए आप. क्वालिटी सर्किल में बड़े डायग्राम भी बनते हैं, क्वालिटी सर्किल में एक टफ डायग्राम है, लेकिन नो नीड टू राइट दैट बिग डायग्राम, क्योंकि आपसे स्ट्रक्चर नहीं पूछा है, आपसे फेजेस पूछे हैं। फेजेस तो कुछ फेजेस तो हमने ये लिख दिए, प्लान, डू, चेक, एक्ट, ये भी फेजेस हैं, राइट। लेकिन ये तो सिर्फ वर्किंग के फेजेस हैं, आपसे पूछा डेवलपिंग, तो डेवलपिंग का मतलब है कि आपके यहां पर क्वालिटी सर्किल है ही नहीं, क्वालिटी सर्किल नहीं है, तो आपको क्वालिटी सर्कल लाना है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो उसके लिए आपको पीपल का माइंड मेकअप करना पड़ेगा, सेलेक्ट फॉर्म में मोटिवेटेड पीपल फ्रॉम सेम डिपार्टमेंट हू आर विलिंग टू पार्टिसिपेट इन क्वालिटी सर्कल, उनको ट्रेनिंग दीजिए, प्रॉब्लम को आइडेंटिफिकेशन एनालिसिस, मतलब बैकग्राउंड मेकिंग पे आपको जरूर लिखना है, बैकग्राउंड मेकिंग पे। एक्सप्लेन द फेजेस ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है, फेजेस ऑफ डेवलपमेंट लिखने के बाद आप बेनिफिट्स जरूर लिखें, बेनिफिट्स इन जस्ट 15-20 वर्ड्स, क्योंकि बेनिफिट्स पूछा नहीं है, लेकिन ये फेजेस जो हैं दे हेल्प है। और दो तीन कंपनियों के नाम लिख दीजिए विच यूज क्वालिटी सर्किल्स, लाइक टाटा ग्रुप, महिंद्रा, भेल, क्लियर। यू कैन एक्सपेक्ट हेयर 7 out of 10 बिकॉज दिस इज वेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन, आपको स्टेजेज लिखनी है, स्टेजेज में कोई बड़ा वेरिएशन आने वाला नहीं है। ऐसे क्वेश्चन को प्रेफर भी करना चाहिए जहां पर कोई मॉडल हो, कोई थिंकर हो, कोई, फॉर एग्जाम्पल एक जनरल क्वेश्चन है कि व्हाट इज मोटिवेशन, हाउ इट अफेक्ट्स ह्यूमन बिहेवियर, और दूसरा क्वेश्चन है राइट
a short note on Maslow's need hierarchy theory. So I will suggest you write Maslow's need hierarchy theory. क्योंकि मास्लो नीड हायरार्की थ्योरी में अगर आप मास्लो के बारे में अच्छी अच्छी सारी बातें लिख देंगे यू डिजर्व 70-80% मार्क्स. लेकिन व्हाट इज मोटिवेशन में आप कितना भी लिख लीजिए एग्जामिनर को अपनी तरफ से पेंसिल लगाने का स्पेस मिल जाएगा. राइट आप अपनी क्वेरी भी पूछ सकते हैं साथ साथ एवरी वन. नेक्स्ट क्वेश्चन हर्जबर्ग के ऊपर मैं कहता हूं हर्जबर्ग एंड मास्लो आर वेरी इंपॉर्टेंट. मुझे ऐसा लग रहा है कि ओबी के अंदर जो मोटिवेशन का जो चैप्टर उसमें पेपर सेटर ने तो सोच रखा है मास्लो एंड हर्जबर्ग ही पूछना है बार बार. सो दे आर आस्किंग 2-3 थ्योरीज मास्लो हर्जबर्ग विक्टर ब्रूम. ठीक है तो उसको इस बार पूछ लिया उसके बाद भी उसको अच्छी तरह से करना है आपको मास्लो एंड हर्जबर्ग. डेफिनेटली यू विल डिफाइन व्हाट इज टू फैक्टर थ्योरी उसके कुछ फीचर्स लिखिए और डायग्राम देखिए 20 मार्कर है तो 20 मार्कर क्वेश्चन में अगर आपका हाफ पेज भी अगर इंट्रोडक्शन में चला जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है. 10 मार्कर में नहीं जाना चाहिए. इन 10 मार्कर योर इंट्रोडक्शन शुड बी जस्ट 10-15 और 20 वर्ड्स और उसके तुरंत बाद मेन बॉडी का बैकग्राउंड बनाना शुरू कर देंगे. लेकिन इन केस ऑफ 3 पेज आंसर इन केस ऑफ लॉन्ग आंसर क्वेश्चन वेयर देयर इज नो वर्ड लिमिट यू शुड मेक ए गुड बैकग्राउंड इवन टेकिंग हाफ पेज. उसके बाद मेजर क्रिटिसिज्म लिखने हैं. क्रिटिसिज्म इसके वेल डिफाइंड है तो इसमें आपको बहुत ज्यादा जो ना अपनी तरफ से नहीं लिखना उसकी थ्योरी. कोई भी क्रिटिसिज्म लिखें उस थिंकर की किसी थ्योरी के किसी पॉइंट से लिंक्ड होना चाहिए. जैसे ही एम्फेसाइज्ड मोर अपॉन सेटिस्फैक्शन नॉट मोटिवेशन. उन्होंने मोटिवेशन को सेटिस्फैक्शन का सब्स्टिट्यूट समझा और उन्होंने कहा कि हाइजीन फैक्टर्स मोटिवेट नहीं करते जबकि ऐसा तो नहीं है. खासकर अंडर डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर वर्कर को इवन आप कहेंगे दो टाइम का खाना मिलेगा ही विल बी मोटिवेटेड टू वर्क कि भूखा मरने से अच्छा तो काम कीजिए. राइट सो जो भी क्रिटिसिज्म लिखे हैं नॉट ओनली हर्जबर्ग एवरी क्रिटिसिज्म उसका लिंक उस थ्योरी के किसी पर्टिकुलर पॉइंट से जरूर होना चाहिए. हाँ उसके बाद ये क्वेश्चन एक्सपेक्टेड था कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ हर्जबर्ग इन अंडरस्टैंडिंग द मोटिवेशन. तो ये तो मेन चीज थी ना कि बिफोर हर्जबर्ग मोटिवेशन वाज नॉट अंडरस्टूड प्रॉपरली. पहले मैनेजर क्या करते थे दे वर गिविंग टू मेनी फैसिलिटीज एंड एमिनिटीज टू द वर्कर्स. तब हर्जबर्ग ने कहा कि यू आर डूइंग गिविंग रॉन्ग मेडिसिन आप गलत कर रहे हो. ऐसी चीजें जो बेसिक हैं उन पे ध्यान मत दो उनको तो बेसिक अवेलेबिलिटी इंश्योर कराओ. जैसे एक ऑफिस के अंदर अच्छी फैसिलिटीज होनी चाहिए लेकिन बहुत ज्यादा फैसिलिटीज कर दी. कैंटीन होनी चाहिए लेकिन 4 कैंटीन कर दी आपने. नहीं एक कैंटीन जरूर होनी चाहिए जिसमें वर्कर्स को जब चाय चाहिए जब आपको ओके स्नैक्स चाहिए मिल जाए बस. तो उन्होंने बताया कि मोटिवेशन को बेटर कैसे करें बाय एंश्योरिंग बेसिक अवेलेबिलिटी ऑफ हाइजीन्स एंड वर्किंग मोर ऑन मोटिवेटर्स. तो वही लिखना था उसको डिटेल में लिखना था. हाँ यहां पर डायग्राम बन सकता था मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैंने डायग्राम नहीं बनाया. तो यहां पर एक डायग्राम है इस थ्योरी में एक डायग्राम है जिसमें आता है हाइजीन फैक्टर्स और दूसरा मोटिवेशन फैक्टर्स. तो डायग्राम बनाना था अलग अलग. एंड डेफिनेटली यू कैन एक्सपेक्ट 13 और 14 आउट ऑफ 20 इफ यू मेक द डायग्राम आल्सो वो करना चाहिए. ठीक है ये इजी क्वेश्चन था. एग्जामिन डिफरेंट अप्रोचेज एग्जामिन पूछा है. एग्जामिन जब भी पूछा जाए डिस्कस जब भी पूछा जाए क्रिटिकली एलाबोरेट पूछा जाए क्रिटिकल तो आपको पॉजिटिव्स नेगेटिव्स या कोई डिफिकल्टी है उसको जरूर लिखना है. एग्जामिन डिस्कस राइट क्रिटिकली एग्जामिन एसेस. हालांकि इनके टेक्निकल मीनिंग तो बहुत डिफरेंट है लेकिन एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये मान लीजिए एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव लिखना है. हाँ अगर आपसे पूछा जाए एक्सप्लेन एलाबोरेट तो उसमें नेगेटिव नहीं देखने आपको सिर्फ एक्सप्लेन करना है. जब किसी नेचर पे क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें एक्सप्लेन या एलाबोरेट आता है और जब मेरिट्स लिमिटेशंस पे पूछा जाता है तो जनरली यूपीएससी मेरिट के साथ लिमिटेशन भी पूछ लेता है तो उसमें लिखता है एग्जामिन या एलाबोरेट एग्जामिन या डिस्कस. तो यहां से एग्जामिन डिफरेंट अप्रोचेज ऑफ डिजाइनिंग ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर. डेफिनेटली इंट्रोडक्शन में आपको ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का मीनिंग लिखना है और यह डायग्राम बनाना है. इस डायग्राम में आपने किसी पार्टिकुलर काइंड ऑफ स्ट्रक्चर नहीं लिखना क्योंकि वो प्रोसेस में बाद में लिखना है. ये आपको ब्लैंक रखना है
ठीक है। फिर आपको बताना फंक्शन स्ट्रक्चर डायग्राम जरूर बनाइए, फंक्शनल में एक लिमिटेशन जरूर लिखिए, क्योंकि डिस्कस पूछा ना एग्जामिन, तो एक लिमिटेशन जरूर पूछिए कि इट क्रिएट्स सिलोज और इट क्रिएट्स कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स। डिवीजन स्ट्रक्चर लिखिए, उसमें एक लिमिटेशन जरूर लिखिए, डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स, उसका डायग्राम बनाइए। मैट्रिक्स स्ट्रक्चर लिखिए, एक लिमिटेशन जरूर लिखिए, डायग्राम बनाइए, टीम बेस्ड डायग्राम बनाइए। नेटवर्क डायग्राम, डायग्राम सभी के बनाए चाहे छोटा सा बनाए, जैसे नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन का जो है ना आप डायग्राम इतना भी बना देंगे ना वो भी चलेगा आप, दिस इज परफेक्ट नेटवर्क स्ट्रक्चर। ठीक है, कोई बड़ा डायग्राम बनाने की कोई जरूरत नहीं है, टीम बेस्ड स्ट्रक्चर के अंदर बस ऐसे कर देंगे ना आप, वो डायग्राम बन जाएगा। मैं सोच रहा था मैं बनाऊं इसके ऊपर, फिर मैं सोचा क्लास में बना लेंगे आप बाई हैंड, तो डायग्राम आप बनाएंगे। ठीक है, और नेटवर्क स्ट्रक्चर के अंदर राइट है, उसके बाद है इवेल्युएट द प्रोसेस इन्वॉल्व्ड इन इट। इवेल्युएट का मतलब ये नहीं कि आपको पॉजिटिव जो नेगेटिव, जब आपसे पूछा ना इवेल्युएट द प्रोसेस, उसका प्राइमरी मीनिंग है कि एक्सप्लेन द प्रोसेस, क्योंकि प्रोसेस का इवेल्युएशन कुछ जमता नहीं आप पॉजिटिव नेगेटिव लिखें, आपसे पूछा है कि टेल द प्रोसेस ऑफ मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, तो उसके बाद हमने प्रोसेस ऑफ मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कवर कर लिया है। हाँ, अगर ये प्रोसेस सही तरह से आपने फॉलो किया है तो एक साउंड एंड एप्रोप्रिएट ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर एनहांसेस दिस, तो कंक्लूजन में लिख दीजिए उसके बेनिफिट्स। देखिए साउंड भी लिखा है, साउंड किस लिए लिखा है, प्रोसेस सही फॉलो करोगे तो साउंड ऑर्गेनाइजेशन बनेगा, और एप्रोप्रिएट भी लिखा है मैंने, दो वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट लिखे हैं साउंड एंड एप्रोप्रिएट। एप्रोप्रिएट क्यों लिखा है, क्योंकि हमने यहां पर डिविजनल देखा है, मैट्रिक्स देखा है, टीम बेस्ड देखा है, नेटवर्क देखा है, दे आर हैविंग देयर ओन मेरिट्स एंड लिमिटेशंस, सो मैनेजमेंट शुड सिलेक्ट एन एप्रोप्रिएट स्ट्रक्चर। उसका फायदा क्या होगा, एफिशिएंसी होगी, रोल क्लैरिटी, कोलैबोरेशन, अल्टीमेटली अचीविंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स, राइट। कंक्लूजन में आप जो मेन बोर्ड में लिखा है उससे रिलेटेड आप टू इंपॉर्टेंट वर्ड्स भी लिख देंगे तो एग्जामिनर समझ जाएगा दैट यू माइंड एवरीथिंग। सिर्फ इसलिए नहीं लिखना इन दिस मैनर वी कैन हैव वेरियस अप्रोचेस टू ऑर्गेनाइजेशन डिजाइनिंग, नहीं, सिग्निफिकेंस ऑफ वेरियस अप्रोचेस लिखना पड़ेगा। हाँ, ये कंसेप्ट एज इट इज हमने कवर नहीं किया था, हाउ डज ऑर्गेनाइजेशनल ट्रांजिशन डिफर फ्रॉम चेंज डिफर फ्रॉम रिन्यूअल। देखिए ट्रांजिशन में तो हमेशा आप एक सिचुएशन छोड़कर दूसरी सिचुएशन में आते हैं, ट्रांजिशन, जैसे मैनुअल अकाउंटिंग टू कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग, दिस इज ट्रांजिशन। इंडियन ऑपरेशंस टू फॉरेन ऑपरेशंस, दिस इज ट्रांजिशन। एक प्लेस से जब दूसरी प्लेस पे जाते हैं, एक प्रोडक्ट से जब दूसरे प्रोडक्ट पे जाते हैं, उसे बोलते हैं ट्रांजिशन। ठीक है, और चेंज एक ब्रॉड टर्म है, चेंज इज ए ब्रॉड टर्म, एनी काइंड ऑफ alteration in the organization, for example providing the workers new skills, वो क्या change। और renewal के अंदर क्या है, for example you, if you provide workers refresher training, if you replace old machine by new machine, it is renewal। renewal के अंदर सब कुछ new नहीं होता, जो आपकी depreciated capability है उसको regain करना, any step taken for this, that is renewal, राइट। सो यू विल राइट इट, उसके बाद हमने कंक्लूजन में लिखे एग्जांपल्स, जैसे टाटा मोटर्स है ट्रांजिटेड फ्रॉम ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग टू अडॉप्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल, ये ट्रांजिशन है। लेकिन हिंदुस्तान यूनिलीवर एंगेजेज इन ऑर्गेनाइजेशन रिन्यूअल बाय इंट्रोड्यूसिंग इनोवेटिव प्रोडक्ट्स एंड सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस। अगेन इफ यू राइट इट दिस वे यू कुड गेट 6+, बट सिंस दिस कंसेप्ट वॉज नॉट कवर्ड वेल, कैंडिडेट्स कुड गेट 5 out of 10, एटलीस्ट 5 out of 10 मिल सकते थे, 4 भी मिल सकते थे। ठीक है, और ऐसे क्वेश्चन को आप छोड़ भी सकते थे क्योंकि चॉइस था आपका। आगे आइए, व्हाई ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिटिक्स अमर्ज, डेफिनेटली इंट्रोडक्शन में मीनिंग लिखेंगे ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिटिक्स का, राइट। उसके बाद बैकग्राउंड लिखेंगे, इट अराइजेस ड्यू टू वेरियस रीजंस एंड फैक्टर्स एज प्रेजेंटेड बिलो। तो वाई का मतलब यहां पर रीजंस एंड फैक्टर्स लिखने हैं,
तो आप सिर्फ रीजन नहीं लिखेंगे, फैक्टर भी लिखेंगे. रीजन्स एंड फैक्टर्स दोनों वैसे सिनोनिम्स हैं. रीजन्स एंड फैक्टर्स दोनों सिनोनिम्स हैं. रीजन किसी पर्सन के साथ जुड़ा हुआ था, फैक्टर होता है एनवायरमेंटल फैक्टर. रीजन आपके गोल को शो करता है और फैक्टर सिचुएशन को. एक चोर ने चोरी की, रीजन तो यह है कि वो चोरी करना चाहता है और फैक्टर यह है कि उसको खुला दरवाजा मिल गया. खुला दरवाजा फैक्टर है, राइट? हमने क्या किया है, देखिए इस ऐसे क्वेश्चन में आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि एवरीवन वुड बी राइटिंग द आंसर. तो आपको यह भी ध्यान रखना कि मुझे थोड़ा सा अलग करना है, तो आप ऐसा कीजिए ब्रॉड ग्रुप बनाइए. उसके आपके नोट्स में दे रखे हैं ब्रॉड ग्रुप्स. कुछ पर्सनल रीजंस हैं, कुछ ग्रुप रीजंस हैं, कुछ ऑर्गेनाइजेशन रीजंस हैं. पर्सनल में आपने लिस्ट बना दी तीन की, ऑर्गेनाइज ग्रुप में तीन की लिस्ट. सो इस तरह से 9 फैक्टर्स आपने लिखा. ओके, इन फ्यू वर्ड्स यू हैव रिटन ए लॉट. ये ग्रुपिंग, ये कैटेगराइजेशन कैन हेल्प यू गेट मोर मार्क्स. जहां पर भी इजी हो थोड़ा सा दूसरों को डिफरेंट करने की कोशिश करो. लिखने से पहले सोचो. वैसे तो आप जिस समय पढ़ रहे होते हो उस समय ये सोच लीजिए कि ये क्वेश्चन आ गया तो एवरीवन वुड बी मेकिंग ए लिस्ट ऑफ 5-6 फैक्टर्स. मुझे 5-6 नहीं लिखना है, मुझे लिखने 8-9, लेकिन इन लेस स्पेस. सो आई विल कैटेगराइज ऑल. और वन कुड मेक ए टेबल फैक्टर्स एंड रीजन. इस तरह से टेबल भी बना सकते थे आप, इंडिविजुअल ग्रुप एंड ऑर्गेनाइजेशनल. यू कुड मेक टेबल लाइक दिस ऑल्सो, इंडिविजुअल ग्रुप एंड ऑर्गेनाइजेशनल. लेकिन ध्यान रखना है आपको स्पेस खाली नहीं रखना है, आपको फिल करना है प्रॉपरली. एग्जामिनर को कोई भी ये मैसेज नहीं देना कि मैं जो है पेज भरने में विश्वास करता हूं, नहीं. अच्छा कंटेंट देना है. उसके बाद व्हाट आर द कॉन्सिक्वेंसेस, व्हाट आर द कॉन्सिक्वेंसेस. तो एक मेन बात ये लिखनी है कि पॉलिटिक्स इज जनरली हार्मफुल, पॉलिटिक्स इज जनरली हार्मफुल, ये जरूर लिखना है. आपसे क्या नेगेटिव पूछा है, व्हाट आर इट्स कॉन्सिक्वेंसेस. हाँ, पॉलिटिक्स जनरली हार्मफुल आपको ये लिखना है, ठीक है. और उसके बाद कॉन्सिक्वेंसेज, यहां पर और कुछ लिख सकते थे, पावर स्ट्रगल यहां पर कम लिखा है मैंने. सो यू कुड राइट हेयर, यू कुड राइट मोर हेयर प्लस पावर स्ट्रगल. प्लस रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज. रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज प्लस रीबैलेंस ऑफ पावर. प्लस दीज फोर नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज. वैसे मैंने गलती से सिर्फ नेगेटिव लिखा है, इफ आई क्रिटिसाइज माई सेल्फ, क्योंकि यहां पर सिर्फ कॉन्सिक्वेंसेज पूछा. वैसे कॉन्सिक्वेंसेज नेगेटिव ही होते हैं परिणाम, लेकिन पॉजिटिव भी होते हैं. तो पॉलिटिक्स के कुछ पॉजिटिव है वो भी लिखना चाहिए. सो यू मस्ट एड सम पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेज ऑल्सो, पॉजिटिव ऑल्सो, पॉजिटिव बट जनरली इट हैज नेगेटिव. पॉजिटिव ऑल्सो बट जनरली इट हैज नेगेटिव. हाँ, लेकिन जिस तरह से पूछा है नेगेटिव लिखना, क्योंकि यहां लिखा हाउ टू अवॉइड, मेजर टू अवॉइड, इसका मतलब ये नेगेटिव टोन था. तो अवॉइड में आपको एक बात जरूर लिखनी है, मेजर इट इज पॉसिबल बट अनलाइकली टू अवॉइड पॉलिटिक्स, ये जरूर लिखना है. अवॉइड करना पॉसिबल है लेकिन हाईली अनलाइकली. कोशिश कर सकते हो, सक्सेसफुल हो कोई जरूरी नहीं है, ठीक है. तो फॉलोइंग स्टेप्स मे बी सजेस्टेड, आप अपनी लैंग्वेज सजेशन की दीजिए और फॉलोइंग स्टेप्स कैन बी टेकन. शुड को अवॉइड कीजिए, फॉलोइंग स्टेप्स शुड बी टेकन. आपकी पोजिशन जो ना ऑटोक्रेटिक नहीं है, कैन बी और मे बी तो बहुत सॉफ्ट वर्ड है, मे बी यूज करना चाहिए. उसके बाद तो ये चीजें जो है ना एज इट इज हैं आपके नोट्स में. फिर कॉर्पोरेट एग्जाम्पल, रिसेंटली TCS हैज टेकन स्टेप्स टू मिटिगेट ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिटिक्स बाय प्रमोटिंग कल्चर ऑफ ट्रांसपेरेंसी. दिस, ठीक है, कॉर्पोरेट एग्जाम्पल. कॉर्पोरेट एग्जाम्पल तो आप देख लीजिए, मैंने भर के दे दिए हैं आपको, 10-10 पेज, 15-15 पेज, ठीक है. जो रैंकर्स के स्टूडेंट हैं उनके पास हैं, और जिनके पास नहीं है वो रैंकर्स के स्टूडेंट के थ्रू लेना पड़ेगा. वी हैव नो इश्यू. हाँ, हम डायरेक्टली नहीं भेजेंगे, स्टूडेंट के थ्रू लेना पड़ेगा, आप ले लीजिए. स्टूडेंट के थ्रू आप कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है.
और उसके बाद दिस वाज मच अवेटेड क्वेश्चन ऑन इंडिविजुअल गोल्स वर्सेस ऑर्गेनाइजेशन गोल्स, इंडिविजुअल गोल्स वर्सेस ऑर्गेनाइजेशन गोल्स. सो देर इज अ नीड टू इंटीग्रेट इंडिविजुअल गोल्स. जब भी आपसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाए ना, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन, तो स्टेटमेंट को आप मेंशन कर सकते हैं. अबो स्टेटमेंट अंडरस्कोर्स द सिग्निफिकेंस ऑफ अलाइनिंग पर्सनल एम्बिशंस ऑफ एम्प्लॉयज विद द ब्रॉडर ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. कोशिश करो वर्ड्स रिपीट ना हो. जैसे मैंने इंडिविजुअल गोल्स है ना, उसका फ्रेज बनता है पर्सनल एम्बिशंस. ऑर्गेनाइजेशन गोल है, उसका फ्रेज बनता है ब्रॉडर ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. तो रिपीट किया आपने लेकिन रिफ्रेज कर दिया. दिस इंटीग्रेशन इज एसेंशियल और नीडेड फॉर फोस्टरिंग कोलेबोरेशन एंड मोटिवेशन वर्कफोर्स दैट ड्राइव्स ओवरऑल सक्सेस. अब इसका ओवरऑल नीड मैंने लिख दिया कोलेबोरेशन. ओवरऑल पॉइंट ऑफ नीड है कोलेबोरेशन, मोटिवेशन एंड ओवरऑल सक्सेस. तो इसमें इंडिविजुअल के लिए भी बेनिफिट है और ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी बेनिफिट है. तो इंट्रोडक्शन में मैंने सिर्फ इंडिविजुअल के बेनिफिट का बात नहीं किया, आई हैव टॉक्ड अबाउट ऑर्गेनाइजेशन बेनिफिट. ठीक है, हाँ. उसके बाद फिर हमने एक एक करके जो ना इसकी नीड के पॉइंट लिखे. टेक केयर, बेनिफिट्स नहीं लिखना है आपको, नीड लिखना है. किस लिए करें नीड? क्योंकि क्वेश्चन में है नीड. अच्छा, नीड और बेनिफिट में जो है फर्क है कि आप क्या करना चाहते हैं, अलाइनमेंट ऑफ गोल्स. फिर हालांकि आपसे पूछा नहीं है लेकिन आप जरूर लिख दीजिए, एक पारा जरूर दीजिए वेरियस टेक्निक्स. सो वेरियस टेक्निक्स लाइक एमबीओ, फ्यूजन प्रोसेस, फेयर रिवार्ड सिस्टम, क्वालिटी वर्क लाइफ कैन बी यूज. लेकिन उसके बाद लिखिए बट इट इज इजी टू से, डिफिकल्ट टू अचीव. राइट, वेरियस चैलेंजेस अराइज इन दिस प्रोसेस सच एज कंफ्लिक्टिंग ग्रुप प्रायोरिटीज, लैक ऑफ कम्युनिकेशन. तो नीड तो है, कैसे करें और उसमें क्या प्रॉब्लम आएंगी वो भी लिखिए एक स्मॉल पारा. ये 20 मार्कर क्वेश्चन है. 20 मार्कर क्वेश्चन में आप यू कैन राइट 70-75% ऑन द मेन डिमांड ऑफ द क्वेश्चन एंड 20-25 एसोसिएटेड, और 5-10% तो फालतू चीजें आएंगी, उसको अवॉइड नहीं कर सकते. या तो अपना सेंटेंस काटते जाओ, बनाते जाओ, 5% तो आएगा. सो नो पॉइंट ऑफ वरी, हर आंसर में 5% तो आपको अननेसेसरी चीजें मिलेंगी ही मिलेंगी. सो वी हैव रिटन वेरियस टेक्निक्स हाउ टू डू दैट. वी हैव रिटन इट इज डिफिकल्ट, राइट, एंड एग्जामिन दिस स्टेटमेंट हाउ डज इट अफेक्ट ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस. अफेक्ट, अब यहां पर हमें बेनिफिट्स लिखने हैं, यहां पर हमें बेनिफिट्स लिखने हैं. देखिए नीड और एडवांटेज में फर्क है. मैं कहता हूं ना नीड ऑफ वाटर, सो नीड ऑफ वाटर है सर्वाइवल ऑफ दिस लाइफ. फिर मैं कहता हूं एडवांटेजेस ऑफ वाटर, सो एडवांटेजेस ऑफ वाटर का मतलब यह है कि इफ यू टेक टाइमली वाटर, इफ यू टेक क्लीन वाटर, इफ यू टेक सफिशियंट क्वांटिटी ऑफ वाटर, देन वॉट विल बी द बेनिफिट्स? यू विल स्टे मोर हेल्दी, यू विल स्टे मोर एक्टिव. वहां पर सर्वाइवल की बात नहीं लिखना. सो बेनिफिट्स है पॉजिटिव आउटकम्स. सो दीज आर द पॉजिटिव आउटकम्स. वर्कर्स फील एम्पावर्ड, कल्चर ऑफ कोलेबोरेशन, एम्प्लॉयज फील फुलफिलमेंट, एम्प्लॉयज वर्क मोर एफिशियंटली. सो दीज आर द एडवांटेजेस. और एडवांटेजेस के एक डायग्राम बना दीजिए कि इंटीग्रेशन कैसे होगा, ऑर्गेनाइजेशन गोल, डिपार्टमेंट गोल, इंडिविजुअल गोल. ये एडवांटेजेस अगर आप ऐसे करेंगे ना तो उसके ये एडवांटेजेस होंगे, राइट. उसके बाद एक कॉर्पोरेट एग्जांपल दीजिए. बेस्ट एग्जांपल है इंफोसिस. इंडियन कंपनी विच विद हाई डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन इज इंफोसिस विच एम्फसाइजेस अलाइनिंग एम्प्लॉई ऑब्जेक्टिव विद द मिशन और इट्स मिशन फॉर कोलेबरेटिव कलेक्टिव सक्सेस. यस, सो द क्वेरी इन क्वेश्चन नंबर 4B, क्वेश्चन नंबर 4B, सो द क्वेरी इज शुड वी राइट एनीथिंग अबाउट ऑर्गेनाइजेशन गोल, दैट इज द पॉइंट ना, और व्हाट इज ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस. यस, यू कैन राइट बिकॉज बट ऑल ऑफ दीज आर पॉइंट्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस. बाई राइटिंग दिस हेडिंग, फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्टिविटी इज इफेक्टिवनेस, जॉब सेटिस्फेक्शन इज इफेक्टिवनेस, स्ट्रॉन्ग कल्चर इज इफेक्टिवनेस, इनोवेशन इज इफेक्टिवनेस. सो देर इज नो नीड टू डिफाइन इफेक्टिवनेस अगेन, बट आई विल एग्री विद यू इफ यू राइट इट, इट वुड बी बेटर.
that effectiveness signifies success of organization in many ways which are written below. बिल्कुल आपको मीनिंग लिखना चाहिए इफेक्टिवनेस का, क्योंकि लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है इसलिए. इन शॉर्ट नोट यू मे नॉट राइट, रादर उसमें लिखना नहीं चाहिए हर कुछ सब कुछ. डायरेक्ट जो क्वेश्चन में पूछा है उसी पे हिट कीजिए शॉर्ट नोट में, राइट. डेफिनेटली यू कुड एक्सपेक्ट. अच्छा, ये क्वेश्चन ऐसा था इसके अंदर आपके आंसर काफी वेरी कर सकते थे. इसमें टू द पॉइंट आंसर लिखना बड़ा मुश्किल हो सकता है. आपको एग्जामिनर सिर्फ 11 आउट ऑफ 20 दे या 12 आउट ऑफ 20 दे, बट अगर यूपीएससी आपको 150 आउट ऑफ 250 देता तो 60% मार्क्स बनते हैं. तो इन सम क्वेश्चंस यू विल गेट 50%, इन सम क्वेश्चंस यू विल गेट 70%. गरिमा लोहिया को 150 मिला और इस बार गरिमा मुंद्रा शी गॉट 154 मार्क्स इन पेपर टू. तो कैसे पेपर वन में होगा 154 पेपर वन में, राइट. गरिमा लोहिया शी गॉट 150 इन पेपर टू, तो कैसे मिला होगा उसको. अच्छा, उससे पहले केसिव गोयल को ही गोट 178 आउट ऑफ 250. सो डेफिनेटली मोर देन 70% मार्क्स आर फिजिबल. लेकिन अब आपको कंटेंट अच्छा लिखना पड़ेगा, कंटेंट रिच आंसर लिखना पड़ेगा. आगे चाहिए, सो वी हैव टू डू यस. एंड एज आई से टाइम एंड अगेन, अथॉरिटी से रिलेटेड तो सब कुछ इंपॉर्टेंट है. व्हाट इज अथॉरिटी, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी, डिसेंट्रलाइजेशन. हालांकि डायरेक्टली इट इज नॉट कवर्ड इन योर सिलेबस. आपके सिलेबस में जो कवर्ड है मैंने बताया है, गैरेथ जोन्स की बुक से उठाया है. लेकिन पेपर सेटर इज नॉट आस्किंग डायरेक्टली फ्रॉम गैरेथ जोन. सो दिस इज गिवन इन यूजुअल बुक्स, प्लस टू लेवल बुक्स. इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप प्लस टू लेवल का बिजनेस स्टडीज पढ़ लोगे तो आपका कम से कम 50 मार्क्स का कवर हो जाएगा. 50 मार्क्स हो जाएगा कवर, राइट. सो डिस्टिंग्विशिंग डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी एंड डिसेंट्रलाइजेशन, डेफिनेटली दोनों का मीनिंग लिखेंगे आप. हाँ, ये डायग्राम अगर आप बना सकते तो बनाए. आई वॉज सर्चिंग फॉर ए डायग्राम. तो डेलीगेशन में क्या होता है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को अथॉरिटी जाती है. बट डिसेंट्रलाइजेशन में जितने भी पोजिशन होल्डर्स हैं ऑर्गेनाइजेशन में, ऑल ऑफ देम आर गिवन अथॉरिटी. सो दिस इज ऑर्गेनाइजेशन वाइड. अगर आप बना सके तो ये बनाइए डायग्राम. उसके बाद डेफिनेटली दोनों के बीच में डिफरेंस, इट इज ए 10 मार्कर क्वेश्चन. कंक्लूड कीजिए कि बोथ डेलीगेशन डिसेंट्रलाइजेशन एनहांस ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी. डेलीगेशन जहां एम्पावर करता है, डिसेंट्रलाइजेशन फोस्टर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो एक पॉइंट ऑफ डिफरेंस कंक्लूजन में डालिए जो दोनों की सिग्निफिकेंस को शो करे. एज ए ब्यूरोक्रेट आपको कभी भी किसी चीज के अगेंस्ट स्ट्रॉन्ग पोजिशन तब तक नहीं लेनी है कि जब तक कि वो क्राइम ना हो. क्राइम है तो वहां पर आपको एक ही पोजीशन ले लिया, क्राइम मस्ट बी प्रिवेंटेड, और किसी ने क्राइम किया है तो एक्शन मस्ट बी टेकन. लेकिन अगर कोई सोशल मैटर आता है, सोशल मैटर, इन सोशल मैटर यू हैव टू डिसाइड एज पर डिमांड ऑफ द सोसाइटी. लॉ को बाद में अप्लाई करेंगे, सोसाइटी को पहले अप्लाई करेंगे सोशल मैटर, राइट. अभी मैरिटल रेप के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कहा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि इस बारे में लॉ बनाइए, तो गवर्नमेंट ने कहा कि इट इज ए सोशल मैटर, उसमें हम लॉ नहीं बना सकते, ये तो सोसाइटी को सोचना पड़ेगा, राइट. आपको वैसे ही सोचना है. तो वहां पर आप पहले लॉ नहीं लाएंगे, पहले आप कहेंगे कि अपनी फैमिली में बात कीजिए इस बारे में, इस बारे में जो है आप अपने रिलेटिव से बात कीजिए. दिस इज नॉट ए मैटर टू बी टेकन टू द पुलिस स्टेशन. तो ऐसा चुका होगा, मेरे पास ऐसी कोई भी सेक्शन नहीं है जिसमें जो है मैरिटल रेप के ऊपर में आपको केस बुक कर दूं. हाँ, अगर कोई और वायलेंस हुआ है, मारपीट हुई है, so I'm having domestic violence act, I can book the case under domestic violence act. So as an officer, जैसे officer के रूप में काम करेंगे वैसे ही आपको concepts को define करना है, right? तो conclusion में हमने दोनों के positives निकाले हैं और दोनों के क्या क्या benefit वो निकाले हैं. Definitely you can expect 6.5 even 7 out of 10. बिल्कुल आपको 7 मिल सकते हैं इस क्वेश्चन में. प्लस टू लेवल पे जो रटा रटाया होता है ना वही लिखिए. हाँ, इसमें डायग्राम अगर बना सके आप इस तरह का, दैट वुड बी वंडरफुल, बिकॉज इसको डायग्राम से इतनी अच्छी तरह से समझाया जा सकता है. हाँ, उसके बाद आइए द प्रॉब्लम्स. ओके, 4 क्वेश्चंस ऑलरेडी डन, 50% डन, ठीक है, हमने 1 आवर में कर लिया, ठीक है. 3-4 मिनट ब्रेक ले लें, 3-4 मिनट ब्रेक, ठीक है, जस्ट 3-4 मिनट ब्रेक.
So let us start. Now, section B. Section B, you know, it includes HRM and IRs. Generally, I suggest the students that make two sections strong, three sections strong, OTOB plus HRM or OB HRM IR, so that you are able to select three questions from that section. If you are able to make all 4x4 sections strong, then it would be wonderful. Question is, good evening, sir. In question 4B, can we draw a diagram depicting the fusion process, MBO, inducement, contribution? Definitely, you can. No. You are not asked the methods. Mr. Vengois, you are not asked the methods. So, if you are not asked something directly, you cannot draw the diagrams thereof. In just one running sentence, I mentioned techniques of integrating individual goals and person goals. He's asking about question number 4B. Cannot draw the diagram. Yes, we can draw the diagram about need for integration that is asked, benefits of integration that is asked, right? For example, you can draw the diagram on benefits of integration like this. For example, when individual goals and organization goals are bridged, individual goals, so there would be effectiveness. When individual goal, organization goal, there is minimum gap between the two, there would be high effectiveness. So in effectiveness chapter, there is minimum the gap between IG and OG, there would be more effectiveness. You can draw diagrams like that. लेकिन वो नहीं होगा, टेक्निक्स का नहीं होगा, बिकॉज दे आर नॉट आस्क्ड डायरेक्टली. नाउ कम टू सेक्शन बी दैट कवर्स एचआरएम एंड आईआरस, राइट? इन ओटी एंड ओबी देयर इज लिमिटेड टू राइट, बट इन एचआरएम एंड आईआर, बिकॉज दीज आर द प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स, बिसाइड्स थ्योरी देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू राइट, सो यू मे गेट लेसर मार्क्स देन ओटी ओबी इन एचआरएम एंड आईआर. एचआरएम आईआर में मार्क्स कम मिलने के चांस है. हाँ, इफ यू गेट वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन ऑन एनी पर्टिकुलर मॉडल और टेक्निक, देन यू कैन गेट. और इफ यू आर आस्क्ड ए क्वेश्चन इन विच यू कैन राइट अ स्ट्रक्चर ऑफ इंफॉर्मेशन, जहां पर इंफॉर्मेशन की स्ट्रक्चर बनती है, जैसे कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम आपसे पूछा गया, तो यू कुड मेक ए एक्सक्लूसिव स्ट्रक्चर, तो उसमें आपको मार्क्स मिलते. वन पेज का स्ट्रक्चर बना देते, आपको मार्क्स मिलते अच्छी तरह से. ठीक है, लेट अस सी. डिस्कस द प्रॉब्लम्स फेस्ड इन ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. तो एचआरएम आईआर में मार्क्स कैसे लें, डायग्राम भी बनवाइए, ताकि एग्जामिनर जो है ना, उससे क्या बोलते हैं, इन्फ्लुएंस हो जाए आपके डायग्राम से. एग्जामिनर इज एबल टू गेट इनसाइट्स अबाउट योर आंसर. तो मैंने यहाँ डायग्राम बनाया एचआर प्लानिंग का. प्लानिंग में रिक्रूटमेंट प्लान बनती, हायरिंग प्लान, कंपनसेशन प्लान. हालांकि यहाँ पर मैं बना नहीं पाया, क्योंकि कॉपी किया था ना वहाँ से, गूगल से. रिक्रूटमेंट प्लान, हायरिंग प्लान, कंपनसेशन प्लान, ट्रेनिंग प्लान, इवेल्यूशन प्लान, बेनिफिट्स प्लान, कुछ हटा देंगे आप इससे, इसको मॉडिफाई कर लेंगे आप. ठीक है, सो यू आर आस्क्ड प्रॉब्लम्स फेस्ड इन ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. जो रैंकर्स के स्टूडेंट हैं, उनको मैं जब ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग करवाता हूँ, तो प्रॉब्लम्स पहले बताता हूँ मैं. यूटिलिटी के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, प्रॉब्लम के ऊपर ज्यादा आ सकता है, बिकॉज दिस इज डिफिकल्ट एरिया फॉर द मैनेजमेंट. अगर पूरे एचआरएम में सबसे डिफिकल्ट है, तो वो है प्लान बनाना, राइट? डेफिनेटली इसमें आप इन इंट्रोडक्शन यू आर एक्सपेक्टेड टू राइट एचआर प्लानिंग, और उसका गोल भी लिखना चाहिए, विद राइट मैन ऑन द राइट जॉब इन द राइट स्किल्स राइट प्लेस, इट इज क्रूशियल सिग्निफिकेंस. लेकिन ऐसे नहीं लिखना सीधा, लिमिटेशंस, लिमिटेशन से पहले बैकग्राउंड बनाना. बट डिजाइनिंग रिलायबल एंड वर्केबल एचआर प्लानिंग फेसेज न्यूमरस प्रॉब्लम्स. रिलायबल और वर्केबल प्लान बनाना, सिर्फ प्रॉब्लम नहीं लिखना. किस में प्रॉब्लम आती है? टू ड्रॉ ए रिलायबल एंड वर्केबल. दो कैंडिडेट सेम कंटेंट लिख रहे हैं, सिर्फ कवरिंग सेंटेंस का फर्क आ गया ना, तो मार्क्स का जो कम से कम एक से दो का फर्क आ जाएगा. यू हैव टू राइट 20, यू हैव टू राइट 19 क्वेश्चंस. एक क्वेश्चन में, अगर एक आंसर में 1.5 मार्क्स का फर्क आता है, तो 19 आंसर्स में 25-30 मार्क्स का फर्क आ जाएगा. सो इसलिए कवरिंग पारा जरूर बनाए. कवरिंग सेंटेंस मीन्स, आपको तो पता है इस आंसर में जो है लिमिटेशंस ही तो लिखनी है, सो देयर इज नो नीड टू राइट लिमिटेशंस. ये तो एग्जामिनर को सीधे सीधे दिखाई देंगे लिमिटेशंस. सो यू शुड राइट कवरिंग सेंटेंस.
कि इट इज वेरी डिफिकल्ट टू प्रिपेयर रिलायबल एंड वर्केबल एचआर प्लान, इट फेसेस न्यूमरस, अच्छा ये वर्ड भी यूज करें कि काफी डिफिकल्टीज आती हैं। जब आप बोलते हैं ना काफी डिफिकल्टीज, तो आप अपना पेन शो कर रहे हैं, इट फेसेस फॉलोइंग डिफिकल्टीज, इसका मतलब आपने रट रखी हो लिख दिया, इट फेसेस वैरायटी ऑफ डिफिकल्टीज, इसका मतलब आपने खुद फेस की है, तब आप लिख रहे हैं न्यूमरस, सो ये आप लिखिए। उसके बाद बुकिस चीजें हैं, नो प्रॉब्लम, उसके बाद और लिखिए, आपने ऑर्गेनाइजेशनल एनवायरनमेंट में पढ़ा होगा वुका वर्ल्ड, सो वुका वर्ल्ड हैज मेड एचआर प्लानिंग बोथ इंपॉर्टेंट एंड चैलेंजिंग। तो मैंने कंक्लूजन में डाला कि यार मार्क्स कैसे लें, मेरे स्टूडेंट मार्क्स कैसे लेंगे, एचआर प्लानिंग इंपॉर्टेंट भी है चैलेंजिंग भी है। देखिए एनवायरनमेंट अगर स्टेबल है तो प्लानिंग की जरूरत ही नहीं है, बट एनवायरनमेंट इज हाईली डायनेमिक, सो वी शुड गो इन ए प्लान्ड मैनर, अदरवाइज लाइफ भी जा सकती है। अगर आपको इस समय सीरिया जाना हो, लेबनान जाना हो, तो प्लानिंग करके जाएंगे या बिना प्लानिंग के जाएंगे, प्लानिंग करके जाना पड़ेगा। अगर आपको कश्मीर जाना हो तो बहुत ज्यादा प्लानिंग की जरूरत नहीं है, अब सेफ है। लेबनान जाना हो तो आपको प्लान करके जाना पड़ेगा, सेफ्टी प्लान करके जाना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने लिखा वुका वर्ल्ड हैज मेड एचआर प्लानिंग बोथ इंपॉर्टेंट, तो आप एग्जामिनर को अपनी एक मेच्योरिटी दिखा रहे हो, बोथ इंपॉर्टेंट एंड चैलेंजिंग, वुका वर्ल्ड, ठीक है, मैंने समझा दिया ओटी में। तो फिर सजेशंस हैं, ये सजेशंस है, दीज आर द सजेशंस। सो इन दिस आंसर देर आर वेरियस डायमेंशंस, दैट इज मीनिंग, नॉट ओनली मीनिंग, वी हैव रिटन ऑब्जेक्टिव ऑल्सो, वी हैव रिटन डायग्राम ऑल्सो, डायग्राम आप मॉडिफाई कर लेंगे, ठीक है, डायग्राम सिंपली बी मॉडिफाइड बाई यू, कुछ चीजें कट कर दी। उसके बाद कवरिंग पारा में इंपॉर्टेंट वर्ड्स, उसके बाद इन चैलेंजेस के ऊपर, प्रॉब्लम्स के ऊपर अपने ऑब्जर्वेशंस, एंड सिंस वी हैव रिटन प्रॉब्लम्स, तो क्या लिखें कंक्लूजन में, सजेशंस दैट ड्यू टू अवर प्रॉब्लम्स मैनेजर शुड गो फॉर डाटा एनालिसिस, एनहांस्ड कम्युनिकेशन स्किल्स, प्रोवाइड कंटिन्यूस ट्रेनिंग टू एफिशिएंट, एनश्योर अलाइनमेंट बिटवीन वर्कफोर्स कैपेबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज टू ओवरकम अबव प्रॉब्लम्स। ये यूपीएससी बार बार पूछता है एलाबोरेट, देखिए जहां पर एलाबोरेट पूछा जाए, एलाबोरेट और एक्सप्लेन, इसका मतलब वहां पर आपको क्रिटिकली नहीं सोचना है, एलाबोरेट, एक्सप्लेन, एक्सपाउंड, एलाबोरेट, एलाबोरेट, एक्सप्लेन, एक्सपाउंड, दीज आर हैविंग सेम मीनिंग। इन सच क्वेश्चंस यू हैव टू जस्ट राइट व्हाट इज आस्क्ड। तो आपको क्या पूछा है, मेरिट्स तो मेरिट्स लिख दीजिए, लिमिटेशंस लिख दीजिए, 360 फीडबैक, तो डायग्राम तो जरूर बनाइए, आप सिंपल डायग्राम बनाइए, चलो ये तो इतनी फोटो बनाना टाइम कंज्यूम नहीं करना, आपको तो 360 डिग्री फीडबैक पर्सन का डायग्राम बनाना है, रिप्रेजेंटेटिव ओनली, राइट, स्माइली फेस बनाएंगे तो बढ़िया है, एक सैड फेस बना दीजिए, दो सैड हैं, दो स्माइलिंग हैं, और इसको मम, राइट, तो ऐसे डायग्राम आप बनाइए। आपके डायग्राम के अंदर कंसेप्ट दिखनी चाहिए कि अबाउट दिस पर्सन, दिस इज हैप्पी, दिस इज हैप्पी, दिस इज नॉट हैप्पी एंड दिस इज नॉट हैप्पी, सो दे विल गिव फीडबैक टू द पर्सन, ठीक है। उसके बाद एक की बेनिफिट ऊपर लिखिए, इसका जो की बेनिफिट, ऐसा नहीं कि बेनिफिट्स आर देयर, जब भी किसी चीज के बेनिफिट लिखते हो, लिमिटेशंस लिखते हो, कोई तो आपका ओवरव्यू होगा उसके बारे में, तो वेल राउंडेड व्यू देता है, दिस इज की बेनिफिट, 360 डिग्री भी फीडबैक प्रोवाइड्स वेल राउंडेड व्यू अबाउट एनी पर्सन, तो आपने लिखा। हाँ फिर लिमिटेशन के लिए बैकग्राउंड बनाने की जरूरत नहीं, सीधे सिंपल लिख दीजिए, और कंक्लूजन में हमने सजेशंस लिख दिया, इन कंक्लूजन वी हैव रिटन सजेशंस, सजेशंस टू ओवरकम अबव प्रॉब्लम्स, राइट। सो हाउ मच मार्क्स शुड बी अवॉर्डेड, डेफिनेटली 7 out of 10, रीजन इसमें आप टू द पॉइंट आंसर लिख सकते हैं, 7 out of 10 यू कैन एक्सपेक्ट इन सच क्वेश्चन, 7 out of 10।
उसके बाद आइए, व्हाट इज कलेक्टिव बार्गे व्हाई इज कलेक्टिव बार्गेनिंग नॉट इफेक्टिव इन इंडिया, एक्सप्लेन इट्स रीजंस। ये अलग अलग नहीं है, व्हाई में और रीजंस में एक ही बात है, व्हाई एंड रीजंस एक ही बात है, ठीक है। डेफिनेटली यू विल डिफाइन कलेक्टिव बार्गेनिंग, इट इज अ 10 मार्कर और 20 मार्कर, 10 मार्कर, इट इज अ 10 मार्कर क्वेश्चन, राइट। डेफिनेटली यू विल डिफाइन कलेक्टिव बार्गेनिंग, यू विल डिफाइन कलेक्टिव बार्गेनिंग, ड्रॉ द डायग्राम ऑफ कलेक्टिव बार्गेनिंग, पक्का बनाइए डायग्राम कलेक्टिव बार्गेनिंग के ऊपर। आप जैसे ही आपने क्वेश्चन सुना, ये डायग्राम याद रखिए, अपने नोट्स में भी कवर्ड है डायग्राम, बनाइए। उसके बाद रीजन्स, सो रीजन्स और फैक्टर्स है, सो दीज रीजन्स एंड फैक्टर्स आर कवर्ड। देखिए इसमें मैंने क्या है, लिमिटेशंस तो लिखी हैं, नॉट इफेक्टिव, लेकिन मैंने ये लिखा कि डिस्पाइट इट्स पोटेंशियल, कि इट इज ए गुड थिंग। मैं इसे नेगेटिव नहीं मानता, जब भी आप कुछ चीज लिखें तो आप अपना एटीट्यूड जरूर शो करें कि हाउ यू थिंक अबाउट, नॉट एटीट्यूड, परसेप्शन जरूर शो करें व्हाट यू थिंक अबाउट दैट थिंग। सो डिस्पाइट इट्स पोटेंशियल कलेक्टिव बार्गेनिंग इन इंडिया, सो ये लिमिटेशंस हैं। कंक्लूजन क्या होना चाहिए, आपने लिमिटेशंस लिखे हैं, रीजंस लिखे हैं, तो आपको कंक्लूजन किस पे करना है, सजेशंस पे, सजेशंस। यू राइट सजेशंस, लेकिन इट इज अ 10 मार्कर क्वेश्चन, सजेशंस शुड नॉट एक्सीड 15 to 20 वर्ड्स, एक ही सेंटेंस में आपको सजेशन फिनिश कर देने हैं, ठीक है। एंड दिस वाज इन गैस सेपरेशन, वॉलेंट्री इन इनवॉलेंट्री सेपरेशन, शायद मैंने टेस्ट में भी रखा था, राइट, सेपरेशन। सो सेपरेशन मीन्स ए पर्सन लिविंग द ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद ये डायग्राम जरूर बनाइए, सेपरेशन, वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री के 3-4 टाइप हैं, इनवॉलेंट्री के 4-5 टाइप हैं, वो जरूर बनाएं, क्योंकि आप ये बनाने का मतलब है कि एग्जामिनर को इसको पढ़ने के लिए रोक रहे हैं, और एग्जामिनर को जितना आप अपने आंसर को पढ़ने से रोकेंगे पॉजिटिवली, एक तो होता है नेगेटिवली, कितना गंदा आंसर है कि उसका पढ़ने का मन नहीं कर रहा, तो 10 में से देगा 3 नंबर, और आपने स्टार्टिंग में इतना अच्छा लिख दिया कि वो पूरे आंसर का जो विजन प्रोवाइड करता है तो नहीं करेगा, उस केस में जो ना वो इमोशनल होकर सीधा देगा चलो 10 पाई, राइट। वॉलेंट्री, ए वॉलेंट्री लिखा, ठीक है, और कंक्लूजन कीजिए वॉलेंट्री के ऊपर, इनवॉलेंट्री तो कोई नहीं चाहता, राइट। सो इन कंक्लूजन, वॉलेंट्री सेपरेशन अलाउज एम्प्लॉयज टू परस्यू न्यू अपॉर्चुनिटीज व्हाइल मेंटेनिंग डिग्निटी मेकिंग फेवरेबल, ठीक है, वॉलेंट्री शुड बी प्रेफर्ड। डेफिनेटली वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री इसके ऊपर आप परफेक्ट आंसर लिख सकते थे, यू कुड डिजर्व 7 out of 10। And I have put this question in test also. Explain productivity implications of labor turnover. ये UPSC के PYQ में है, PYQ में labor turnover and productivity means negative impact on productivity. अच्छा positive भी है, अगर labor turnover थोड़ा सा है तो positive impact पड़ेगा। मान ले एक ही worker एक job के ऊपर चिपका हुआ है and he is efficient, inefficient. तो productivity नहीं हो पाएगी ना, उसको हटाओ नया लाओ तो productivity. So if labor turnover is low, इट इज प्रोडक्ट, इट इज बेनिफिशियल। तो मैंने यहां पर कंक्लूजन में लिखा है दैट लो लेबर टर्नओवर इज बेनिफिशियल, लेकिन क्योंकि टोन क्वेश्चन की जो ना नेगेटिव है, सो वी हैव रिटन नेगेटिव इंपैक्ट ऑफ लेबर टर्नओवर ऑन प्रोडक्टिविटी, तो नेगेटिव लिखना है, दिस इज नेगेटिव। बट इफ इट इज लो और मॉडरेट, दिस इज पॉजिटिव इंपैक्ट, वो जरूर लिखिए। पॉजिटिव इंपैक्ट में ओके, न्यू एक्सपीरियंस आएगा, न्यू कस्टमर सेटिस्फेक्शन होगा। एंड लेबर टर्नओवर के ऊपर जो है आप बहुत ज्यादा डिफाइन नहीं कर सकते, तो कम से कम फॉर्मूला जरूर लिख दीजिए, फॉर्मूला लिख के उसको एक बॉक्स में डाल दीजिए, लेबर टर्नओवर, बिकॉज इट इज अ 10 मार्कर क्वेश्चन, सो यू कैनॉट राइट डेफिनेशन फीचर्स एटसेट्रा, सो जस्ट राइट फॉर्मूला, बिकॉज यू हैव टू फोकस ऑन इंपैक्ट ऑन प्रोडक्टिविटी, राइट। And again, this is asked time and again. Tests are useful in predicting failure then success of the candidate. Very tricky question. Matlab, we conduct various tests in hiring process. For example, we conduct the employment test. In employment test, we conduct ability test. We conduct achievement test. We conduct personality test. We conduct interest test. So these tests are aimed at
making assessment of ability and making assessment of personality and abilities of the person. वो टेस्ट कंडक्ट करने के बाद मैनेजमेंट फेल्योर के बारे में तो श्योर हो जाता है. फॉर एग्जाम्पल ए जॉब रिक्वायर्स इंटेलिजेंस एंड यू असेस द इंटेलिजेंस ऑफ द पर्सन दैट दिस इज एवरेज, द पर्सन इज हैविंग एवरेज इंटेलिजेंस और लेस देन गुड इंटेलिजेंस. तो आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इन डिफिकल्ट सिचुएशन दिस पर्सन मे नॉट बी एबल टू परफॉर्म. हाँ, द पर्सन इज हैविंग इंटेलिजेंस इसका मतलब ये नहीं कि ही विल परफॉर्म वेल, बिकॉज मैनी सिचुएशनल फैक्टर्स ऑल्सो प्ले रोल बिटवीन इंटेलिजेंस ऑफ द पर्सन एंड सक्सेस ऑन द जॉब. तो यहां पर हमें लिखना था कि हाउ गुड असेसमेंट ऑफ पर्सनैलिटी, गुड असेसमेंट ऑफ ट्रेड्स एंड एबिलिटीज कैन हेल्प वेर ए पर्सन कैन फेल. यहां पर फेल्योर का है, फेल्योर प्रिडिक्ट कर सकते हैं. जनरली कंपनी जब सिलेक्शन करती है, इवन यूपीएससी जब आपका सिलेक्शन करता है, तो ये देखता है कि इस कैंडिडेट के अंदर क्या कमी है, या हमें ये चाहिए, ये इस कैंडिडेट के अंदर है या नहीं है. क्योंकि सिलेक्ट रिक्रूटमेंट इज ए पॉजिटिव प्रोसेस एंड सिलेक्शन इज ए नेगेटिव प्रोसेस. सिलेक्शन में क्या करते हैं हम, वर्कर्स जो एप्लीकेंट्स उनको बाहर निकालते हैं. किस बेसिस पे बाहर निकालते हैं, बाय प्रिडिक्टिंग एक्सपेक्टेड फेल्योर बाय कंडक्टिंग टेस्ट. टेस्ट में फेल हो गया तो टेस्ट नहीं तो फेल किया. सो यहां पर लिखना है टेस्ट का यूटिलिटी. इसका मतलब टेस्ट की फ्यूटिलिटी नहीं पूछा, यूटिलिटी पूछा है कि टेस्ट आर यूजफुल इन प्रिडिक्टिंग फेल्योर ऑफ द पर्सन. हाँ, वो सक्सेस को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते क्योंकि देर आर मैनी अदर फैक्टर्स दैट प्ले अ रोल इन द सक्सेस ऑफ द पर्सन. तो ये तो मेन बॉडी हो गया, लेकिन इंट्रोडक्शन में क्या लिखा हमने टेस्ट के ऊपर, उनकी ओवरऑल सिग्निफिकेंस दैट टेस्ट प्रोवाइड वैल्यूएबल टूल्स इन सिलेक्शन प्रोसेस, राइट. तो लाइकलीहुड के ऊपर भी है, उसके बाद है हाउ टू असेस प्रोबेबल फेल्योर ऑफ द पर्सन. और वहां पर एक आप टेबल बना दीजिए कि वेरियस सिलेक्शन टेस्ट्स, लेकिन बनाइए छोटे से बॉक्स में, क्योंकि यू आर नॉट आस्क्ड टू प्रिपेयर ए टेबल. तो टेबल को सिर्फ छोटे से बॉक्स में बनाइए कॉर्नर में, जस्ट लाइक दिस. टेस्ट लिखा, एबिलिटी टेस्ट, पर्सनैलिटी टेस्ट, जस्ट नेम. सो इट कंज्यूम्स जस्ट 10-12 वर्ड्स और 15 वर्ड्स ओनली. इसको एक्सप्लेन नहीं करना है, राइट. उसके बाद हमें लिखना है कि हाउ टू यूज टेस्ट वेल सो दैट वी कैन प्रिडिक्ट बोथ सक्सेस एंड फेल्योर ऑफ द पर्सन ऑन द जॉब, दैट इज कंक्लूजन. तो उसमें है जैसे रेगुलर वैलिडेशन ऑफ द टेस्ट शुड बी कंडक्टेड अगेंस्ट जॉब परफॉर्मेंस फॉर रिफाइनिंग देयर एक्यूरेसी एंड रेलेवेंस. तो यहां पर जो ना सजेशंस हैं, दिस कंसिस्ट ऑफ सजेशंस टू एनहांस यूटिलिटी ऑफ टेस्ट. इस चीजों को बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है, समझने की जरूरत है कि कंक्लूजन में क्या लिखना है. कंक्लूजन में लिखना है कि इन ऑर्डर टू प्रिडिक्ट फेल्योर बेटर, इन ऑर्डर टू प्रिडिक्ट सक्सेस बेटर, इट इज नेसेसरी दैट राइट काइंड ऑफ टेस्ट शुड बी कंडक्टेड राइटली, देयर वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी शुड बी वेरीफाइड, जो एचआर में हम कवर करते हैं. दूसरी जगह की नॉलेज आप लगा सकते हो. नेक्स्ट, एक्सप्लेन द रैशनल ऑफ वर्कर्स पार्टिसिपेशन. सीधा क्वेश्चन पूछ लिया, रैशनल सजेस्ट मेजर्स टू मेक इट इफेक्टिव. डेफिनेटली इसका मीनिंग लिखा है आपने, रैशनल लिखा है. रैशनल डायरेक्टली सिलेबस में है, रैशनल इज कवर्ड डायरेक्टली इन द सिलेबस, ठीक है. तो मैं इसमें ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, राइट. हाँ, रैशनल के ऊपर जो है डायग्राम जरूर बनाइए. इस डायग्राम में विजन, स्ट्रेटजी, इंप्लीमेंटेशन, प्रमोट्स, तो ये रैशनल के ऊपर डायग्राम. 20 मार्कर है क्या ये? नहीं, 20 मार्कर है, बिल्कुल डायग्राम बनाइए. आप हाफ पेज में डायग्राम बनाइए रैशनल पे, यू मेक दिस डायग्राम ऑन रैशनल, ठीक है. मेजर्स टू इंप्रूव, डेफिनेटली एज गिवन इन योर नोट्स यू मेक इट. उसके बाद कुछ कॉर्पोरेट एग्जांपल्स लिखिए, कंपनीज लाइक टाटा मोटर्स, मारुति, दे हैव सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेड WPM, ठीक है, राइट. नाउ 10 मार्कर, मल्टीप्लिसिटी ऑफ यूनियंस. इससे पहले क्वेश्चन पूछा गया था 2009 में, आई रिमेंबर आई गेव इट इन गैस, टेस्ट सीरीज में रखा था मैंने क्वेश्चन और ये आया था मल्टीप्लिसिटी यूनियन. तो आपको कंसेप्ट का पूरा पता होना चाहिए. कई बार क्या होता है स्टूडेंट सिर्फ उसके नेगेटिव जानता है,
लेकिन मल्टीप्लिसिटी ऑफ यूनियन के नेगेटिव भी हैं और पॉजिटिव भी हैं। अगर यूनियन मल्टीपल नहीं होंगी तो मोनोपोली हो जाएगी, एंड ऑलवेज मोनोपोली ऑफ यूनियंस इज हार्मफुल। तो आपके आंसर में दोनों चीजें आनी चाहिए। रिटार्डेड है तो 80-70% रिटार्डेड मतलब नेगेटिव रोल लिखना है, लेकिन पॉजिटिव भी लिखना है। सबसे पहले मल्टीप्लिसिटी का मीनिंग, यूनियन का मीनिंग लिखने का कोई फायदा नहीं है, दैट वुड बी बिकॉज इट इज ए 10 मार्कर आंसर, तो इसमें यूनियन का मीनिंग लिखोगे 15-20 वर्ड्स बेकार चले जाएंगे। सो डायरेक्टली राइट मल्टीपल यूनियन मींस एग्जिस्टेंस ऑफ सेवरल ट्रेड यूनियंस विद इन ए सिंगल ऑर्गेनाइजेशन और इंडस्ट्री लीडिंग टू डिवीजन अमंग वर्कर्स, ठीक है। एंड इट इज डबल एज्ड स्वॉर्ड, ये लिखना बहुत जरूरी है। आप एग्जामिनर को एक हिंट दे रहे हो कि मल्टीपल यूनियंस आर नॉट जस्ट हार्मफुल, दे आर बेनिफिशियल ऑल्सो, सो इट हैज रिटार्डेड इफेक्टिवनेस ऑफ यूनियनिज्म वेरियस वेज, वो आप लिखेंगे। लेकिन ये भी लिखना है आपको कि मल्टीपल यूनियनिज्म, विदाउट मल्टीपल यूनियनिज्म यूनियंस आर प्रोन टू मोनोपोली एंड मिसयूज ऑफ देयर पावर, मल्टीपल यूनियनिज्म अलाउज, तो यहां पर यूनियनिज्म के पॉजिटिव्स लिखने, पॉजिटिव्स, और फिर आपको लिखने सजेशंस, सजेशंस। यहां पर मैंने ज्यादा लिख दिया क्योंकि मैंने सभी आंसर जो 170 वर्ड्स में दिए हैं ताकि आपको ज्यादा नॉलेज मिले। टू द पॉइंट लिखता तो फिर आपको एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं मिल सकती थी। और जो 20 मार्कर हैं, आई हैव गिवन इन 300 वर्ड्स, एग्जाम में यू माइट बी राइटिंग इन 250 और 270 ओनली, ठीक है। सो यहां पर आप पॉजिटिव लिखने हैं और दीज आर द सजेशंस, राइट। मॉडल एम्प्लॉयर, दो दिस क्वेश्चन वॉज नॉट एक्सपेक्टेड बिकॉज गवर्नमेंट इज नॉट नॉट ए मॉडल एम्प्लॉयर, बट ड्यूरिंग 1970s, 80s एंड 90s इट वॉज अंडरस्टूड दैट वी शुड वर्क इन PSUs, PSU में लगने का मतलब गवर्नमेंट में नौकरी लगना था, लेकिन अब PSU में वो बात नहीं रही। हाँ, कुछ PSUs हैं जैसे ऑयल इंडिया है, जैसे ONGC, महारत्ना कंपनीज, स्टेटस कंपनीज, दे गिव इन अ फ्रीडम टू द वर्कर्स, NTPC, राइट। सो डेफिनेटली, अच्छा यहां पर जो है, आप जब मॉडल एम्प्लॉयर लिखें तो मॉडल एम्प्लॉयर पर एक डायग्राम जरूर बनाए, दिस डायग्राम। सो लिखा ना इफेक्टिव वर्कप्लेस, तो मुझे गूगल पे मिल नहीं रहा था सही नाम, मॉडल एम्प्लॉयर नहीं मिल रहा था, तो आपको यहां पर लिखना मॉडल एम्प्लॉयर, मॉडल एम्प्लॉयर, मतलब एग्जामिनर को जो है एक डायग्राम से ये बताना है कि मॉडल एम्प्लॉयर क्या होता है। सो मॉडल एम्प्लॉयर इज वन हु गिव सेफ्टी एट वर्क, वर्क ऑटोनॉमी, वर्क लाइफ बैलेंस, सुपरविजन, क्लाइमेट और रेस्पेक्ट, इकोनॉमिक सिक्योरिटी, जॉब चैलेंजिंग मतलब ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज। सो रियली इट इज अबाउट PSUs। तो पहले वी डिफाइंड मॉडल एम्प्लॉयर, उस मॉडल एम्प्लॉयर के फीचर्स क्या हैं, दिस इज मीनिंग, दीज आर मोर फीचर्स, एंड दिस इज टाइटल गिवन टू द PSUs। तो इस तरह से बैकग्राउंड में, क्योंकि इट वाज 20 मार्कर आंसर, तो उसमें बैकग्राउंड बनानी ज्यादा जरूरी थी। सो PSUs का रेफरेंस दिया, एंड देन वी हैव रिटन हाउ PSUs एक्ट एज मॉडल एम्प्लॉयर। So, उसके बाद हमने लिखा है हाउ PSUs एक्ट एज मॉडल एम्प्लॉयर, लेकिन मैं तो ये जरूर लिखूंगा दे फेस क्रिटिसिज्म आल्सो, दैट ड्यू टू ब्यूरोक्रेसी एंड इनएफिशिएंसीज देयर इज लैक ऑफ इनोवेशन, सो दे आर फेसिंग क्रिटिसिज्म। सो यहां पर मॉडल एम्प्लॉयर क्यों नहीं है, उस पर क्वेश्चन मार्क रखा हमने, ठीक है। सो यहां पर सजेशंस कि हाउ PSUs कैन वर्क एज मॉडल एम्प्लॉयर, इट इज अ 20 मार्कर क्वेश्चन, सो 20 वर्ड्स ऑन व्हाई इट इज नॉट मॉडल एम्प्लॉयर एंड 20 वर्ड्स ऑन हाउ दे कैन इंप्रूव देयर स्टेटस एज मॉडल एम्प्लॉयर, दैट शुड बी रिटन। आई थिंक यू गॉट इट। एनी क्वेरी अप टू दिस स्टेज ऑनलाइनर्स? कोई क्वेरी आपकी? नो क्वेरी? नेक्स्ट क्वेश्चन, एलुसिडेट, एलुसिडेट इसका मतलब ही होता है एक्सप्लेन, राइट इन डिटेल, इसका मतलब क्रिटिकल एनालाइज नहीं है, इट मींस एक्सप्लेन, इट मींस एलाबोरेट, ठीक है। मतलब आपकी क्वेश्चन दो तरह के ही पूछे जाते हैं, मैं दोनों टाइप्स लिख देता हूं। एक तरह है क्रिटिकल एनालाइज, डिस्कस,
one type kind of questions, discuss, evaluate, though they are having different dictionary meanings, लेकिन practically आप जानते हैं उसमें क्या लिखना है. Evaluate, critically assess, analyze, और दूसरे इसमें तो आपको पॉजिटिव नेगेटिव पास्ट प्रेजेंट कंसेप्ट टू कंसेप्ट कंपैरिजन तीन चार चीजें लिखनी होती हैं. और दूसरे जो क्वेश्चन है वो एलाबोरेट एक्सप्लेन एलुसिडेट मोर. ठीक है, सो ऐसे ही क्वेश्चन होते हैं. सो इन दिस केस यू हैव टू जस्ट राइट द स्मॉल कॉन्सेप्ट इन टू बिग वन. इसमें तो आपको जो ना यू हैव टू राइट द थिंग इन डिटेल. पॉजिटिव नेगेटिव फोकस नहीं होता, यू हैव टू राइट द थिंग इन डिटेल, दैट इज द पर्पज. एंड हेयर यू हैव टू राइट पॉजिटिव एंड नेगेटिव बोथ. ठीक है, सो यू आर आस्ट एलुसिडेट मीन्स जस्ट एक्सप्लेन एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट टेक्निक रिलेटिंग टू इंटरपर्सनल डिसीजन मेकिंग स्किल्स. आपने देखा होगा जब हम एचआर में डिस्कस करते हैं एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट, सो आई डिवाइड द टेक्निक्स इनटू टू पार्ट्स, सर्टेन टेक्निक्स रिलेटेड टू इंटरपर्सनल स्किल्स, सर्टेन टेक्निक्स रिलेटिंग टू ठीक है डिसीजन मेकिंग स्किल्स. और डिफरेंट मैनेजर स्किल्स है उसके ऊपर डायग्राम बना दीजिए. कुछ कंसेप्चुअल स्किल्स हैं, टेक्निकल स्किल्स हैं, इंटरपर्सनल स्किल्स हैं, ये डायग्राम बना दीजिए. बिकॉज दीज आर इंटरपर्सनल स्किल्स, उसके अलावा दीज आर हेल्पफुल इन डिसीजन मेकिंग, दीज आर हेल्पफुल इन डिसीजन मेकिंग. टेक्निकल स्किल्स एंड कंसेप्चुअल स्किल्स आर हेल्पफुल इन डिसीजन मेकिंग. सो डिसीजन मेकिंग में हम टेक्निकल स्किल्स डेवलप करते हैं, कंसेप्चुअल स्किल्स डेवलप करते हैं. देर आफ्टर यू आर हैविंग टेक्निक्स लाइक कोचिंग एंड मेंटरिंग, रोल प्लेइंग, 360 फीडबैक, टीम बिल्डिंग. सो दीज आर एम्ड एट डेवलपिंग सॉफ्ट स्किल्स. सॉफ्ट स्किल्स मीन्स इंटरपर्सनल स्किल्स. उसके बाद डिसीजन मेकिंग स्किल्स जो स्टार्टिंग में आपके चैप्टर में लिखी हुई केस स्टडीज हैं, सिमुलेशन एक्सरसाइज है, बिजनेस गेम्स, इन बास्केट, आई एडेड टू मोर, राइट, दीज आर न्यू, बट यू कुड डिस्कस दीज फॉर ओनली, क्योंकि इट इज अ 10 मार्कर क्वेश्चन. ओके, 20 मार्कर. सो यू कवर 5-6 टेक्निक्स हेयर, यू कवर 5-6 टेक्निक्स हेयर. 6 + 6 = 12. सो 12 पॉइंट होंगे ना, तो 12 मार्क्स देने के लिए एग्जामिनर को एक साइकोलॉजिकल इंपैक्ट पड़ता है. एक होता ना अपील. अब तो जैसे क्रिकेट में ग्राउंड में जो ना हा हू कम कर दिया मार्क्स, स्कोर की अपील करते हैं ना, हिट हुआ हो नहीं हुआ, अपील करना बहुत जरूरी है. लेकिन अब तो अपील कई बार काम नहीं आती क्योंकि कैमरे इतने शार्प हैं. ठीक है, अब उतनी शोर नहीं मचाते जो क्रिकेटर्स होते हैं ना, रन लेते हैं, विकेट लेते हैं तब. तो आप अपील कैसे करेंगे, राइट, मोर पॉइंट्स. 12 मार्क्स लेने हैं, 12 पॉइंट्स बनाइए. 7 मार्क्स लेने हैं, 7 पॉइंट्स बनाइए. 7 डायमेंशंस लिखिए आंसर में. ऐसे नहीं कि कहीं से भी क्रिएट कर लिया, मतलब एक माइंड में रखेंगे कि आई हैव टू राइट वैरायटी इन द आंसर, तो डेफिनेटली निकल आएगा. और उसके बाद देखिए दोनों को कंबाइन करने की जरूरत है, सिर्फ एक से काम नहीं चलेगा. कंबाइनिंग इंटरपर्सनल डिसीजन मेकिंग स्किल्स एनहांस लीडरशिप इफेक्टिवनेस, प्रमोट कोलैबोरेशन, फोस्टर इनोवेशन. मतलब दोनों अगर प्रोवाइड करोगे तो क्या बेनिफिट मिलेगा, दैट शुड बी रिटन. एंड डेफिनेटली दीज आर वेरी स्पेसिफिक टेक्निक्स. तो अगर आपने टेक्निक सही तरह से मेंशन किया, उसका सही एक्सप्लेनेशन लिखा, यू कैन एक्सपेक्ट 60% मार्क्स, दैट इज 12 आउट ऑफ 20 मार्क्स कैन बी एक्सपेक्टेड बाय यू. क्योंकि इसका आंसर जनरल नहीं होगा, बिकॉज दीज आर द स्पेसिफिक टेक्निक्स, तो मार्क्स अच्छे मिलते हैं. हाउ इज जॉब डिजाइन डिफरेंट फ्रॉम जॉब एनालिसिस, थोड़ा सा यूनिक सा क्वेश्चन था. हालांकि अपने नोट्स में जॉब डिजाइन भी इंक्लूडेड है, जॉब एनालिसिस भी इंक्लूडेड है. डेफिनेटली यू हैव टू एक्सप्लेन व्हाट इज जॉब डिजाइन, व्हाट इज जॉब एनालिसिस. तो पहले जॉब एनालिसिस आता है, हमने लिखा नहीं, वैसे लिखना चाहिए था, डायग्राम बनेगा. जॉब एनालिसिस, उसके बाद जॉब डिजाइन. तो जॉब एनालिसिस से हमें नेचर एंड स्कोप ऑफ द जॉब पता चलता है.
फिर उसको हम ह्यूमन रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंगली उसको हम प्रोडक्टिव बनाने के लिए जो है ना उसको रीडिजाइन करते हैं, प्रोडक्टिविटी। ये डायग्राम बनेगा, इसमें जॉब एनालिसिस करके यू विल बी एबल टू नो द नेचर ऑफ द जॉब एंड रिक्वायरमेंट्स ऑफ द जॉब, एंड देन यू विल रीडिजाइन और डिजाइन द जॉब इन सच ए मैनर दैट यू कैन टैप ह्यूमन पोटेंशियल दैट विल प्रोवाइड बेनिफिट ऑफ प्रोडक्टिविटी, दैट विल प्रोवाइड बेनिफिट ऑफ जॉब सेटिस्फैक्शन, जॉब सेटिस्फैक्शन। सो यू कुड मेक दिस डायग्राम। अगर कुछ डायग्राम गूगल पे अवेलेबल नहीं थे, एंड देयर आफ्टर यू राइट डिफरेंस बिटवीन द टू। कोशिश करो जॉब एनालिसिस पहले लिखें, जॉब डिजाइन बाद में लिखें, क्योंकि जॉब एनालिसिस इज द फर्स्ट वर्क एंड जॉब डिजाइन इज द लेटर वर्क। हाँ, दोनों का फिर ओवरऑल बेनिफिट मैंने लिख दिया है, दैट जॉब डिजाइन इज बेसिक वर्क दैट प्रोवाइड्स इंफॉर्मेशन फॉर क्रिएटिंग जॉब डिजाइन एंड बोथ इंश्योर राइट मैन ऑन द राइट जॉब फॉर जॉब परफॉर्मिंग जॉब सेटिस्फैक्शन। कोशिश करो एचआर में कोई क्वेश्चन पूछा जाए राइट मैन ऑन द राइट जॉब के साथ, या तो स्टार्ट करें या कंक्लूड करें। फॉर एग्जाम्पल ट्रेनिंग पे कोई भी आंसर लिखना है, यू कैन कंक्लूड दैट ट्रेनिंग मेक्स राइट पर्सन ऑन द राइट जॉब, क्योंकि ट्रेनिंग इंसान को जो है सेट करती है, जॉब के अकॉर्डिंगली बनाती है। जॉब डिजाइन में जॉब इज चेंज एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ द वर्कर। तो आर एम आर जे पे जरूर कंक्लूड करना है इन एच आर एम। मैंने जो पॉडकास्ट रिकॉर्ड किए उसमें ये चीजें बताई हुई हैं, पॉडकास्ट जो एचआरएम के पॉडकास्ट सारे रिकॉर्डेड है। नाउ कमिंग टू द लास्ट क्वेश्चन, देर आर टू अप्रोचेज ऑफ मैनेजिंग इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एज इट इज आपके नोट्स में कवर्ड है, प्रिवेंटिंग एंड क्यूरेटिव। राइट, डेफिनेटली यू कुड डिफाइन व्हाट इज इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट, एग्जामिन द स्टेटमेंट, इवेल्यूट देयर इफेक्टिवनेस। यू कुड डिफाइन इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट, मीनिंग ऑफ इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट। हालांकि मैंने नहीं लिखा, लेकिन मैंने लिखा कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट का ऑर्गेनाइजेशन पे फर्क पड़ता है, दैट इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स कैन सिग्निफिकेंटली अफेक्ट ऑर्गेनाइजेशन प्रोडक्टिविटी एंड एम्प्लॉय मोरल। अफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ दिस डिस्प्यूट्स इन्वॉल्व टू प्राइमरी अप्रोचेज, प्रिवेंटिव एंड क्यूरेटिव। सो दिस इज बैकग्राउंड, फिर प्रिवेंटिव। सो प्रिवेंशन का फिर आपको सिनोनिम ढूंढना चाहिए, वो सिनोनिम है अवॉइडिंग, सिनोनिम है प्रोटेक्टिव, सिनोनिम है पॉजिटिव। सो मस्ट राइट सिनोनिम्स ऑफ व्हाट इज आस्क्ड। हमारी जो एक स्टूडेंट थी मोनिका गुप्ता, सी इज आईएएस नाउ, पोस्टेड इन महेंद्रगढ़ डीसी। सो शी वाज सीबीएसई टॉपर। तो मैंने कहा सीबीएसई टॉप करने में आपका मेन ट्रिक क्या था? बोले सर आई वाज वेरी गुड इन राइटिंग सिनोनिम्स। सिनोनिम्स गिव ए फील टू द एग्जामिनर दैट यू हैव रिटन क्रिएटिव आंसर, यू आर हैविंग ब्रेड्थ ऑफ थिंकिंग। तो सिनोनिम्स जरूर लिखिए, और सिनोनिम्स तो आपको प्रिपरेशन के लेवल पे ही सोचने पड़ेंगे। प्रिवेंशन मीन्स अवॉइडिंग, प्रोटेक्टिव, उसके बाद कलेक्टिव बार्गेनिंग, दीज आर कवर्ड इन योर नोट्स। देयर आफ्टर यू आर आस्क्ड इफेक्टिवनेस ऑल्सो, ना एग्जामिन द स्टेटमेंट ऑल्सो इवेल्यूट देयर इफेक्टिवनेस, इंडिविजुअल इफेक्टिवनेस। इंडिविजुअल इफेक्टिवनेस हियर मीन्स इफेक्टिवनेस ऑफ प्रिवेंशन एंड इफेक्टिवनेस ऑफ सेटलमेंट। डेफिनेटली प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, तो यहां पर प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर की इफेक्टिवनेस लिखनी थी अच्छी तरह से, बिकॉज इट वॉज ए 20 मार्कर क्वेश्चन, सो यू एक्सपेक्टेड टू राइट 50 टू 60 वर्ड्स। यहां पर शायद मैंने नहीं लिखा ना, तो यहां पर जरूर लिखिए प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, दैट शुड हैव बीन रिटन क्योर, सी यू आर ई। राइट, एंड देयर आफ्टर क्यूरेटिव। सो क्यूरेटिव को डिफाइन करेंगे, क्यूरेटिव मीन्स रिजॉल्विंग द डिस्प्यूट वंस इट हैज अकर्ड, सो फॉलोइंग मेजर्स, कंसिलिएशन। राइट, सो इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवनेस में जो है नेगेटिव, इट मे नॉट एड्रेस, लेकिन इसके फिर पॉजिटिव भी लिखने हैं, क्विक रेजोल्यूशन, लीगल कंप्लायंस, दिस दिस दिस। फिर सक्सेस का एक हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का जो लेटेस्ट एग्जाम्पल है वो लिख दीजिए। सो प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर बिकॉज इट फोस्टर्स दिस। सो यहां पर हमने कंक्लूड किया इन फेवर ऑफ प्रिवेंशन, बट हर बार प्रिवेंशन नहीं कर सकते, देन वी विल हैव टू रिजोल्व द डिस्प्यूट्स। राइट, पूरा आंसर पढ़िए, हर पार्ट में आपको वैल्यू एडिशन मिलेगा।
सो कंक्लूजन में हमने लिखा है सुपीरियोरिटी ऑफ प्रिवेंशन, सुपीरियोरिटी ऑफ प्रिवेंशन, सुपीरियोरिटी. आई विल शेयर दिस डॉक्यूमेंट, सुपीरियोरिटी ऑफ प्रिवेंशन. नाउ दिस वॉज चैलेंजिंग क्वेश्चन. प्रॉफिट शेयरिंग, प्रॉफिट शेयरिंग मीन्स शेयरिंग द फाइनल प्रॉफिट ऑफ द कंपनी विद द वर्कर्स. For example, at Maruti also there is profit sharing. In all the good companies, there is profit sharing with workers. It's because there is payment of bonus act. Legal requirement bhi hai profit sharing. Payment of bonus act kya baat karta hai? Profit sharing ki to baat karta hai. So profit sharing scheme on a wide scale would be definitely undertaking voyage on a uncharted path. Iska matlab kya hai? Profit sharing is challenging. Profit sharing is full of difficulties. You may get success, you may get failure. तो आपको लिखना various factors due to which profit sharing may be successful, may be failure. Means you are not sure about where it will end. Your profit sharing plan make your workers happy or make your workers unhappy. तो आपको फिर factors लिखने हैं कि why it can make happy, why it can make unhappy. एक ही factor में दोनों बातें लिखे हैं. ये बोलते हैं ना voyage on uncharted sea. मतलब आपको पता नहीं फ्यूचर क्या होने वाला है, आपका जहाज जा रहा है पता नहीं कहां पहुंच जाएगा. डिस्कस दिस स्टेटमेंट, सो आपको इसको बताना है. उसके बाद डिस्कस दिस स्टेटमेंट है तो डेफिनेटली सजेशंस दीजिए. पूछें क्या सजेशंस? हाँ, डिस्कस पूछा है तो फिर कीजिए कि यस इट इज पॉसिबल. हाँ, जो अनचार्टेड है उसके अलावा फिर हम इसके बेनिफिट्स भी लिखेंगे. दीज आर द बेनिफिट्स दैट डेफिनेटली it can cause negatives also, but you should conclude with the certain benefits that it will provide motivation, increase productivity, reduce labor turnover, align interest. ठीक है. And you are asked discuss, I will suggest write a half page on suggestions, these suggestions, because you are asked problems must write suggestions in a short note. You can write suggestions in one small para of 25 words, a long answer question 50 words. सिंपल, शॉर्ट नोट में हाफ, लॉन्ग आंसर में डबल. फिर आप एग्जांपल लिख सकते हैं किसी कंपनी का जिसने प्रॉफिट शेयरिंग को अच्छी तरह से फॉलो करता है, जैसे मारुति, जैसे हिंदुस्तान लीवर. एंड कम टू द लास्ट क्वेश्चन, एक्सप्लेन द ऑर्गन्स ऑफ आईएलओ. ऑर्गन्स में मैंने कोशिश किया है, जैसे आईएलओ के तीन ऑर्गन्स हैं, इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस, गवर्निंग बॉडी एंड ऑफिस. मैंने एक डायग्राम ढूंढा जिसमें तीनों इंटीग्रेटेड है आईएलओ की वेबसाइट से. सबसे ऊपर है इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस, उसके बाद गवर्निंग बॉडी, उसके बाद है डायरेक्टर जनरल. अच्छा, गवर्निंग बॉडी में डायरेक्टर जनरल आता है, उसके नीचे आता है ऑफिस. तो इन तीनों को लिखा है और उनको आपस में कनेक्ट किया है, इसके आपको वन एक्स्ट्रा मार्क मिलेगा. इसके अलावा फिर आपको तीनों के फंक्शन लिखने हैं, वो तो ठीक है. हाँ, कमेटीज जो है हालांकि डायरेक्टली उसमें नहीं है, लेकिन वो भी इंपॉर्टेंट ऑर्गन है तो वो भी लिखिए. काफी लोगों ने कमेटीज को अवॉइड किया होगा, बट यू शुड राइट इट, सो यू गेट एक्स्ट्रा मार्क्स फॉर दिस एंड एक्स्ट्रा मार्क्स फॉर दिस. कमेटीज तीन ऑर्गन तो हैं, देयर आर थ्री ऑर्गन्स, वन टू थ्री, बट यू राइट कमेटीज, दे आर ऑल्सो पार्ट ऑफ आईएलओ. कमेटीज इसमें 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 नहीं आती. यस, एंड फिर बताना है कि देयर इज नीड फॉर चेंजिंग or amending these organs because of evolving labor market conditions. मतलब वहां पर आप वे फॉरवर्ड जरूर दीजिए, राइट? वे फॉरवर्ड, वे फॉरवर्ड आपका फैक्ट बेस्ड होना चाहिए. दिस इज एक्स्ट्रा. एंड वी हैव रिटन organs विद इंटरलिंकेज. So if I see this year's question paper, many students will get uh, 150 plus out of 250. And I wish all of them best of luck and best wishes for you also. Prepare it well, right? With regard to this, if any query, you can ask me your query directly. Post me query 9818368606. You can post. So by
10 p.m. today. I'll try to do early by 10 p.m. today. Copy of this discussion would be uploaded at our Telegram channel. If you are having any query, you can ask. Right. If you want to get knowledge about our courses, so that is given. We are having a foundation course for those who want to develop their basics. We are having advanced course for those whose basics are already clear or those who are professionals. And we are having variety of test series, that is intensive test series for chapter level test, for subject level test, for comprehensive tests. We are having enriched test series for those who are appearing this year. We are having a standard test series. Generally, we conduct it after prelims examination, right? And now we have prepared latest study material also. Within 15 to 20 days, latest PYQ book would also be out. And our PYQ book is very compact, just 250 or maximum 300 pages each paper. Aapko jyada burden carry nahi karna padega, right? That is to the point. Okay, thanks.